ਕਿਉਂਕਾਰ ਸਤਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ ਅਜੂਨੀ ਸੈਭੰ ਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ ਜਪ ਆਦਿ ਸੱਚ ਜੁਗਾਦ ਸੱਚ ਹੈ ਭੀ ਸੱਚ ਨਾਨਕ ਹੋਸੀ ਵੀ ਸੱਚ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਇੱਕ ਓਅੰਕਾਰ ਸਤਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ ਅਜੂਨੀ ਸੈਭੰ ਗੁਰਪ੍ਰਸਾਦ ਜਪ ਆਦਿ ਸੱਚ ਜੁਗਾਦ ਸੱਚ ਹੈ ਭੀ ਸੱਚ ਨਾਨਕ ਹੋਸੀ ਭੀ ਸੱਚ ਸੋਚੈ ਸੋਚ ਨਾ ਹੋਵੇ ਜੇ ਸੋਚੀ ਲੱਖ ਵਾਰ ਚੁੱਪੈ ਚੁੱਪ ਨਾ ਹੋਵੇ ਜੇ ਲਾਏ ਰਹਾਂ ਲਿਵਤਾਰ ਭੁੱਖਿਆ ਭੁੱਖ ਨਾ ਉਤਰੀ ਜੇ ਬੰਨਾ ਪੁਰੀਆ ਭਾਰ ਸਹਿਸ ਸਿਆਣਪਾ ਲੱਖ ਹੋ ਹੇ ਤਾਂ ਇੱਕ ਨਾ ਚੱਲੈ ਨਾਲ ਕੇਵ ਸਚਿਆਰਾ ਹੋਈਐ ਕੇਵ ਕੂੜਾ ਤੁੱਟੈ ਪਾਲ ਹੁਕਮ ਰਜਾਈ ਚਲਣਾ ਨਾਨਕ ਲਿਖਿਆ ਨਾਲ ਹੁਕਮੀ ਹੋਵਨ ਆਕਾਰ ਹੁਕਮ ਨਾ ਕਹਿਆ ਜਾਈ ਹੁਕਮੀ ਹੋਵਨ ਜੀ ਹੁਕਮ ਮਿਲੈ ਵਡਿਆਈ ਹੁਕਮੀ ਉੱਤਮ ਨੀਚ ਹੁਕਮ ਲਿਖ ਦੁੱਖ ਸੁੱਖ ਪਾਈ ਹੈ ਇੱਕ ਨਾ ਹੁਕਮੀ ਬਖਸ਼ੀ ਸਿੱਖ ਹੁਕਮੀ ਸਦਾ ਭਵਾਈ ਹੈ ਹੁਕਮੈ ਅੰਦਰ ਸਭ ਕੋ ਬਾਹਰ ਹੁਕਮ ਨਾ ਕੋਏ ਨਾਨਕ ਹੁਕਮੈ ਜੇ ਬੁੱਝੈ ਤਾਂ ਹੋਮੈ ਕਹਿ ਨਾ ਕੋਏ ਗਾਵੈ ਕੋ ਤਾਣ ਹੋਵੈ ਕਿਸੈ ਤਾਣ ਗਾਵੈ ਕੋ ਦਾਤ ਜਾਣੈ ਨੀਸਾਣ ਗਾਵੈ ਕੋ ਗੁਣ ਵਡਿਆਈਆ ਚਾਰ ਗਾਵੈ ਕੋ ਵਿਦਿਆ ਵਿਖਮ ਵਿਚਾਰ ਗਾਵੈ ਕੋ ਸਾਜ ਕਰੇ ਤਨ ਖੇ ਗਾਵੈ ਕੋ ਜੀ ਲੈ ਫਿਰਦੇ ਗਾਵੈ ਕੋ ਜਾਪੈ ਦਿਸੈ ਦੂਰ ਗਾਵੈ ਕੋ ਵੇਖੈ ਹਾਦਰਾ ਹਦੂਰ ਕਥਰਾ ਕਥੀ ਨਾ ਆਵੈ ਤੋਟ ਕਾਥੇ ਕਥ ਕਥੀ ਕੋਟੀ ਕੋਟ ਕੋਟ ਦੇਦਾ ਦੇ ਲੈਂਦੇ ਥੱਕ ਪਾਹੇ ਜੁਗਾ ਜੁਗੰਤਰ ਖਾਹੀ ਖਾਹੇ ਹੁਕਮੀ ਹੁਕਮ ਚਲਾਏ ਰਾਹ ਨਾਨਕ ਵਿਖਸੈ ਵੇ ਪ੍ਰਵਾਹ ਸਾਚਾ ਸਾਹਿਬ ਸਾਚ ਨਾਏ ਭਾਖਿਆ ਭਾਉ ਅਪਾਰ ਆਖੈ ਮੰਗੈ ਦੇਹ ਦੇ ਦਾਤ ਕਰੇ ਦਾਤਾਰ ਫੇਰ ਕੇ ਅੱਗੇ ਰੱਖੀ ਐ ਜਿਤ ਦੁਸੈ ਦਰਬਾਰ ਮੁਹਾਉ ਕੇ ਬੋਲਣ ਬੋਲੀ ਐ ਜਿਤ ਸੁਣ ਤਰੇ ਪਿਆਰ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲਾ ਸੱਚ ਨਾ ਵਡਿਆਈ ਵਿਚਾਰ ਕਰਮੀ ਆਵੈ ਕੱਪੜਾ ਨਦਰੀ ਮੋਖ ਦਵਾਰ ਨਾਨਕ ਏਵੈ ਜਾਣੀਐ ਸਭ ਆਪੇ ਸਚਿਆਰ ਥਾਪਿਆ ਨਾ ਜਾਏ ਕੀਤਾ ਨਾ ਹੋਏ ਆਪੇ ਆਪ ਨਿਰੰਜਨ ਸੋਏ ਜਿਨ ਸੇਵਿਆ ਤਿਨ ਪਾਇਆ ਮਾਨ ਨਾਨਕ ਗਾਵੀਐ ਗੁਣੀ ਨਿਧਾਨ ਗਾਵੀਆ ਸੁਣੀਐ ਮਨ ਰੱਖੀਐ ਭਾਉ ਦੁੱਖ ਪਰ ਹਰ ਸੁਖ ਕਰ ਲੈ ਜਾਏ ਗੁਰਮੁਖ ਨਾਦੰ ਗੁਰਮੁਖ ਵੇਦੰ ਗੁਰਮੁਖ ਰਹਿਆ ਸਮਾਈ ਗੁਰ ਈਸਰ ਗੁਰ ਗੋਰਖ ਬਰਮਾ ਗੁਰ ਪਾਰਵਤੀ ਮਾਈ ਜੇ ਹਉ ਜਾਣਾ ਆਖਾ ਨਾਹੀ ਕਹਿਣਾ ਕਥਨੋ ਨਾ ਜਾਈ ਗੁਰਾ ਇੱਕ ਦੇਹ ਬੁਝਾਈ ਸਭਨਾ ਜੀਆ ਕਾਏ ਕੁਦਾਤਾ ਸੋ ਮੈਂ ਵਿਸਰ ਨਾ ਜਾਈ ਤੀਰਥ ਨਹਾਵਾਂ ਜੇ ਤਿਸ ਭਾਵਾਂ ਵਿਣ ਭਾਣੇ ਕੇ ਨਹਾਏ ਕਰੀ ਜੇਤੀ ਸੇਠੋ ਪਾਈ ਵੇਖਾ ਵਿਣ ਕਰਮਾਂ ਕੇ ਮਿਲੈ ਲਈ ਮਤ ਵਿੱਚ ਰਤਨ ਜਵਾਹਰ ਮਾਣਿਕ ਜੇ ਇੱਕ ਗੁਰ ਕੀ ਸਿੱਖ ਸੁਣੀ ਗੁਰਾ ਇੱਕ ਦੇਹ ਬੁਝਾਈ
ਸਭਨਾ ਜੀਆਂ ਕਾ ਇਕ ਦਾਤਾ ਸੋ ਮੈਂ ਵਿਸਰ ਨਾ ਜਾਈ ਜੇ ਜੁਗ ਚਾਰੇ ਆਰ ਜਾ ਹੋਰ ਦਸੂਣੀ ਹੋਏ ਨਵਾਂ ਖੰਡਾ ਵਿੱਚ ਜਾਣੀਆਂ ਨਾਲ ਚਲੈ ਸਭ ਕੋਏ ਚੰਗਾ ਨਾਮ ਰਖਾਏ ਕਹਿ ਜਸ ਕੀਰਤ ਜਗ ਲੇ ਜੇ ਤਿਸ ਨਦਰ ਨਾ ਆਵਈ ਤਾਂ ਬਾਤ ਨਾ ਪੁੱਛੈ ਕੇ ਕੀਟਾ ਅੰਦਰ ਕੀਟ ਕਰ ਦੋਸੀ ਦੋਸਤ ਤਰੇ ਨਾਨਕ ਨਿਰਗੁਣੇ ਗੁਣ ਕਰੇ ਗੁਣਵੰਤਿਆਂ ਗੁਣ ਦੇ ਤਿਹਾ ਕੋਈ ਨਾ ਸੁਝਈ ਜੇ ਤਿਸ ਗੁਣ ਕੋਏ ਕਰੇ ਸੁਣਿਆ ਸਿੱਧ ਪੀਰ ਸੁਰਨਾਥ ਸੁਣਿਆ ਧਰਤ ਤਵਲ ਆਕਾਸ ਸੁਣਿਆ ਦੀਪ ਲੋ ਪਾਤਾਲ ਸੁਣਿਆ ਪੋਹੇ ਨਾ ਸੁਕੈ ਕਾਲ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਦੂਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਈਸ਼ਵਰ ਵਰਮਾ ਇੰਦੋ ਸੁਣਿਆ ਮੁਖਸਾ ਲਾਹਣ ਮੰਦੋ ਸੁਣਿਆ ਜੋਗ ਜੁਗਤ ਤਨ ਭੇਦ ਸੁਣਿਆ ਸਾਸਤ ਸਿਮਰਤ ਵੇਦ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਦੂਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਸਤ ਸੰਤੋਖ ਗਿਆਨ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਅਠ ਸੜਕਾ ਇਸਨਾਨ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਪੜ ਪੜ ਭਾਵ ਹੈ ਮਾਨ ਸੁਣਿਆ ਲਾਗੈ ਸਹਿਜ ਧਿਆਨ ਹੋ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਸੁਣਿਆ ਦੁਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਸੁਣਿਆ ਸਰਾ ਗੁਣਾ ਕੇ ਗਾਹ ਸੁਣਿਆ ਸੇਖ ਪੀਰ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਸੁਣਿਆ ਅੰਧੇ ਪਾਵੈ ਰਾਹ ਸੁਣਿਆ ਹਾਥ ਹੋਵੈ ਅਸਗਾਹ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਦੁਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਮੰਨੇ ਕੀ ਗਤ ਕਹੀ ਨਾ ਜਾਏ ਜੇ ਕੋ ਕਹੇ ਪਿੱਛੇ ਪਛਤਾਏ ਕਾਗਦ ਕਲਮ ਲਿਖਣ ਹਾਰ ਮੰਨੇ ਕਾ ਬਹਿ ਕਰਨ ਵਿਚਾਰ ਐਸਾ ਨਾਮ ਨਿਰੰਜਨ ਹੋਏ ਜੇ ਕੋ ਮਨ ਜਾਣੈ ਮਨ ਕੋਏ ਮੰਨੈ ਸੁਰਤ ਹੋਵੈ ਮਨ ਬੁੱਧ ਹੈ ਮੰਨੈ ਸਗਲ ਭੁਣ ਕੀ ਸੁਧ ਹੈ ਮੰਨੈ ਮੋਹ ਚੋਟਾ ਨਾ ਖਾਏ ਮੰਨੈ ਜਮ ਕੈ ਸਾਥ ਨਾ ਜਾਏ ਐਸਾ ਨਾਮ ਨਿਰੰਜਨ ਹੋਏ ਜੇ ਕੋ ਮਨ ਜਾਣਾ ਮਨ ਕੋਏ ਮੰਨੈ ਮਾਰਗ ਠਾਕ ਨਾ ਪਾਏ ਮੰਨੈ ਪਤਸਿਓ ਪ੍ਰਗਟ ਜਾਏ ਮੰਨੈ ਮਗ ਨਾ ਚੱਲੈ ਪੰਥ ਮੰਨੈ ਧਰਮ ਸੇ ਤੀ ਸੰਬੰਧ ਐਸਾ ਨਾਮ ਨਿਰੰਜਨ ਹੋਏ ਜੇ ਕੋ ਮਨ ਜਾਣਾ ਮਨ ਕੋਏ ਮੰਨੈ ਪਾਵ ਹੈ ਮੋਖ ਦੁਆਰ ਮੰਨੈ ਪਰਵਾਰ ਹੈ ਸਾਧਾਰ ਮੰਨੈ ਤਰੈ ਤਾਰੇ ਗੁਰਸਿੱਖ ਮੰਨੈ ਨਾਨਕ ਭਵੈ ਨਾ ਭਿੱਖ ਐਸਾ ਨਾਮ ਨਿਰੰਜਨ ਹੋਏ ਜੇ ਕੋ ਮਨ ਜਾਣਾ ਮਨ ਕੋਏ ਪੰਜ ਪ੍ਰਮਾਣ ਪੰਜ ਪ੍ਰਧਾਨ ਪੰਚੇ ਪਾਵ ਹੈ ਦਰਗਹਿ ਮਾਨ ਪੰਚੇ ਸੋਹੈ ਦਰ ਰਾਜਾਨ ਪੰਚਾਂ ਕਾ ਗੁਰ ਏਕ ਧਿਆਨ ਜੇ ਕੋ ਕਹਿ ਕਰੈ ਵਿਚਾਰ ਕਰਤੇ ਕਹਿ ਕਰਨੈ ਨਾਹੀ ਸੁਮਾਰ ਧੌਲ ਧਰਮ ਦਿਆ ਕਾ ਪੂਤ ਸੰਤੋਖ ਤਾਪ ਰੱਖਿਆ ਜਿਨ ਸੂਤ ਜੇ ਕੋ ਬੁੱਝੈ ਹੋਵੈ ਸਚਿਆਰ ਧਵਲੈ ਉੱਪਰ ਕੇਤਾ ਭਾਰ ਧਰਤੀ ਹੋਰ ਪ੍ਰੈ ਹੋਰ ਹੋਰ ਤਿਸ ਤੇ ਭਾਰਤ ਲੈ ਕਵਣ ਜੋਰ ਜੀ ਜਾਤ ਨੰਗਾ ਕੇ ਨਾਵ ਸਭਨਾ ਲਿਖਿਆ ਬੁੜੀ ਕਲਾਮ ਇਹੋ ਲੇਖਾ ਲਿਖ ਜਾਣਾ ਕੋਹੇ ਲੇਖਾ ਲਿਖਿਆ ਕੇਤਾ ਹੋਏ ਕੇਤਾ ਤਾਣ ਸਵਾਲਿਆ ਰੂਪ ਕੇਤੀ ਦਾਤ ਜਾਣਾ ਕੌਣ ਕੂਤ ਕੀਤਾ ਪਸਾਓ ਏਕੋ ਕਵਾਓ ਤਿਸ ਤੇ ਹੋਏ ਲੱਖ ਦਰੀ ਆਓ ਕੁਦਰਤ ਕਵਣ ਕਹਾ ਵਿਚਾਰ ਵਾਰਿਆ ਨਾ ਜਾਵਾ ਏਕ ਵਾਰ ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵੈ ਸਾਈ ਭਲੀਕਾਰ ਤੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮਤ ਨਿਰੰਕਾਰ ਅਸੰਖ ਜਪ ਅਸੰਖ ਭਾਉ ਅਸੰਖ ਪੂਜਾ ਅਸੰਖ ਤਪਤਾਓ ਅਸੰਖ ਗ੍ਰੰਥ ਮੁੱਖ ਵੇਦ ਪਾਠ ਅਸੰਖ ਜੋਗ ਮਨ ਰਹਿ ਉਦਾਸ ਅਸੰਖ ਭਗਤ ਗੁਣ ਗਿਆਨ ਵਿਚਾਰ ਅਸੰਖ ਸਤੀ ਅਸੰਖ ਦਾਤਾਰ ਅਸੰਖ ਸੂਰਮਹ ਭਗਸਾਰ ਅਸੰਖ ਮੌਨ ਲੇ ਵਿਲਾਏ ਤਾਰ ਕੁਦਰਤ ਕਵਣ ਕਹਾ ਵਿਚਾਰ ਵਾਰਿਆ ਨਾ ਜਾਵਾ ਏਕ ਵਾਰ ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵੈ ਸਾਈ ਭਲੀਕਾਰ ਤੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮਤ ਨਿਰੰਕਾਰ ਅਸੰਖ ਮੂਰਖ ਅੰਧ ਘੋਰ ਅਸੰਖ ਚੋਰ ਹਰਾਮ ਖੋਰ ਅਸੰਖ ਅਮਰ ਕਰ ਜਾਹੇ ਜੋਰ ਅਸੰਖ ਗਲ ਵੱਢ ਹੱਤਿਆ ਕਮਾਹੇ ਅਸੰਖ ਪਾਪੀ ਪਾਪ ਕਰ ਜਾਹੇ ਅਸੰਖ ਕੂੜਿਆਰ ਕੂੜੇ ਫਿਰਾਹੇ ਅਸੰਖ ਮਲੇਛ ਮਲ ਭਖ ਖਾਹੇ ਅਸੰਖ ਨਿੰਦਕ ਸਿਰ ਕਰੈ ਭਾਰ ਨਾਨਕ ਨੀਚ ਕਹਿ ਵਿਚਾਰ ਵਾਰਿਆ ਨਾ ਜਾਵੈ ਏਕ ਵਾਰ ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵੈ ਸਾਈ ਭਲੇਕਾਰ ਤੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮਤ ਨਿਰੰਕਾਰ ਅਸੰਖ ਨਾਵ ਅਸੰਖ ਥਾਵ ਅਗੰਮ ਅਗੰਮ ਅਸੰਖ ਲੋ ਅਸੰਖ ਕਹਿ ਸਿਰ ਭਾਰ ਹੋਏ ਅਖਰੀ ਨਾਮ ਅਖਰੀ ਸਾਲਾਹ ਅਖਰੀ ਗਿਆਨ ਗੀਤ ਗੁਣ ਗਾਹ ਅਖਰੀ ਲਿਖਣ ਬੋਲਣ ਬਾਣ ਅਖਰਾ ਸਿਰ ਸੰਜੋਗ ਵਖਾਣ ਜਿਨ ਇਹ ਲਿਖੇ ਤਿਸ ਸਿਰ ਨਾਹੇ ਜੇ ਫਰਮਾਏ ਤਿਵ ਤੇ ਪਾਹੇ ਜੇ ਤਾਂ ਕੀਤਾ ਤੇ ਤਾਂ ਨਾ ਹੋ ਵਿਣ ਨਾ ਵੈ ਨਾ ਹੀ ਕੋ ਥਾਉ ਕੁਦਰਤ ਕਵਣ ਕਹਾ ਵਿਚਾਰ ਵਾਰਿਆ ਨਾ ਜਾਵਾ ਏਕ ਵਾਰ ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵੈ ਸਾਈ ਭਲੀਕਾਰ ਤੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮ ਨਿਰੰਕਾਰ।
ਭਰੀਆ ਹੱਥ ਪੈਰ ਤਨ ਦੇਹ, ਪਾਣੀ ਧੋਤੈ ਉਤਰੋ ਸੋਖੇ ਹੈ, ਮੂਤ ਪਲੀਤੀ ਕੱਪੜ ਹੋਏ, ਦੇ ਸਾਬੂਣ ਲਈਐ ਉਹ ਧੋਏ, ਭਰੀਆ ਮਤ ਪਾਪਾਂ ਕਾ ਸੰਗ, ਉਹ ਧੋਪੈ ਨਾਵੈ ਕੈ ਰੰਗੇ, ਪੁੰਨੀ ਪਾਪੀ ਆਖਣ ਨਾਹ, ਕਰ ਕਰ ਕਰਨਾ ਲਿਖ ਲੈ ਜਾਹੋ, ਆਪੇ ਬੀਜ ਆਪੇ ਹੀ ਖਾਹੋ, ਨਾਨਕ ਹੁਕਮੀ ਆਵੋ ਜਾਹੋ, ਤੀਰਥ ਤਪ ਦਇਆ ਦਤ ਦਾਨੋ, ਜੇ ਕੋ ਪਾਵੈ ਤਿਲ ਕਾ ਮਾਨੋ, ਸੁਣਿਆ ਮੰਨਿਆ ਮਨ ਕੀਤਾ ਪਾਉ, ਅੰਤਰਗਤ ਤੀਰਥ ਮਲ ਨਹਾਉ, ਸਭ ਗੁਣ ਤੇਰੇ ਮੈਂ ਨਾ ਹੀ ਕੋਏ, ਵਿਣ ਗੁਣ ਕੀਤੇ ਭਗਤ ਨਾ ਹੋਏ, ਸਵਸਥ ਆਥ ਬਾਣੀ ਬਰਮਾਓ, ਸਤ ਸੁਹਾਣ ਸਦਾ ਮਨ ਚਾਓ, ਕਵਣ ਸੋ ਵੇਲਾ ਵਕਤ ਕਵਣ, ਕਵਣ ਥਿੱਤੇ ਕਵਣ ਵਾਰੋ, ਕਵਣ ਸੇ ਰੁੱਤੀ ਮਾਹੋ, ਕਵਣ ਜਿਤ ਹੋਆ ਆਕਾਰੋ, ਵੇਲ ਨਾ ਪਾਈਆ ਪੰਡਤੀ, ਜੇ ਹੋਵੈ ਲੇਖ ਪੁਰਾਣ, ਵਕਤ ਨਾ ਪਾਇਓ ਕਾਦੀਆਂ, ਜੇ ਲਿਖਣ ਲੇਖ ਕੁਰਾਣ, ਥਿਤ ਵਾਰ ਨਾ ਯੋਗੀ ਜਾਣੈ, ਰੁੱਤ ਮਾਹੋ ਨਾ ਕੋਈ, ਜਾ ਕਰਤਾ ਸੇਠੀ ਕਉ ਸਾਜੇ, ਆਪੇ ਜਾਣੈ ਸੋਈ, ਕਿਵ ਕਰ ਆਖਾਂ ਕਿਵ ਸਲਾਹੀ, ਕਿਉ ਵਰਨੀ ਕਿਵ ਜਾਣਾ, ਨਾਨਕ ਆਖਣ ਸਭ ਕੋ ਆਖੈ, ਇੱਕ ਦੂ ਇੱਕ ਸਿਆਣਾ, ਵੱਡਾ ਸਾਹਿਬ ਵੱਡੀ ਨਾਈ, ਕੀਤਾ ਜਾ ਕਾ ਹੋਵੈ, ਨਾਨਕ ਜੇ ਕੋ ਆਪ ਪਉ ਜਾਣੈ, ਅੱਗੇ ਗਿਆ ਨਾ ਸੋਹੈ, ਪਾਤਾਲਾਂ ਪਾਤਾਲ ਲੱਖ, ਆਗਾਸ ਆਇਆ ਆਗਾਸ, ਓੜ ਕੋੜ ਭਾਲ ਥੱਕੇ, ਵੇਦ ਕਹਿਣ ਇੱਕ ਵਾਤ, ਸਹਸ ਅਠਾਰਹ ਕਹਿਣ ਕਿਤੇਬਾ, ਅਸਲੂ ਇੱਕ ਧਾਤ, ਲੇਖਾ ਹੋਏ ਤਾਂ ਲਿਖੀਐ, ਲੇਖਾ ਹੋਏ ਵਿਨਾਸ਼, ਨਾਨਕ ਵੱਡਾ ਆਖੀਐ, ਆਪੇ ਜਾਣੈ ਆਪ, ਸਾਲਾਹੀ ਸਾਲਾਹੀ ਇਤੀ ਸੁਰਤ ਨਾ ਪਾਈਆ, ਨਦੀਆਂ ਤੈ ਵਾਹ ਪਵੈ ਸਮੁੰਦ ਨਾ ਜਾਣੀਆਂ ਹੈ, ਸਮੁੰਦ ਸਾਹ ਸੁਲਤਾਨ, ਗ੍ਰਹਿ ਸੇਤੀ ਮਾਲ ਧਨ, ਕੀੜੀ ਤੁਲ ਨਾ ਹੋਵਨੀ, ਜੇ ਤਿਸ ਮਨੋ ਨਾ ਵਿਸਰੈ, ਅੰਤ ਨਾ ਸਿਫਤੀ ਕਹਿਣ ਨਾ ਅੰਤ, ਅੰਤ ਨਾ ਕਰਨਾ ਦੇਣ ਨਾ ਅੰਤ, ਅੰਤ ਨਾ ਵੇਖਣ ਸੁਣਨ ਨਾ ਅੰਤ, ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਪੈ ਕਿਹਾ ਮਨ ਮੰਤ, ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਪੈ ਕੀਤਾ ਆਕਾਰ, ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਪੈ ਪਾਰਾਵਾਰ, ਅੰਤ ਕਾਰਨ ਕੇਤੇ ਬਿਲਲਾਹੇ, ਤਾਂ ਕਿ ਅੰਤ ਨਾ ਪਾਏ ਜਾਹੇ, ਇਹੋ ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਣੈ ਕੋਏ, ਬਹੁਤਾ ਕਹੀਐ ਬਹੁਤਾ ਹੋਏ, ਵੱਡਾ ਸਾਹਿਬ ਉੱਚਾ ਥਾਓ, ਉੱਚੇ ਉੱਪਰ ਉੱਚਾ ਨਾਓ, ਇਹ ਵੜ ਉੱਚਾ ਹੋਵੈ ਕੋਏ, ਤਿਸ ਉੱਚੇ ਕਹੋ ਜਾਣੈ ਸੋਏ, ਜੇ ਵੜ ਆਪ ਜਾਣੈ ਆਪੇ, ਨਾਨਕ ਨਦਰੀ ਕਰਮੀ ਦਾਤੇ, ਬਹੁਤਾ ਕਰਮ ਲਿਖਿਆ ਨਾ ਜਾਏ, ਵੱਡਾ ਦਾਤਾ ਤੇਲ ਨਾ ਤਮਾਏ, ਕੇਤੇ ਮੰਗੈ ਜੋਗ ਦਾ ਪਾਰ, ਕੇਤਿਆ ਗਣਤ ਨਹੀਂ ਵਿਚਾਰ, ਕੇਤੇ ਖਪ ਟੁੱਟੈ ਬੇਕਾਰ, ਕੇਤੇ ਲੈ ਲੈ ਮੁੱਕਰ ਪਾਹੇ, ਕੇਤੇ ਮੂਰਖ ਖਾਹੀ ਖਾਹੇ, ਕੇਤਿਆ ਦੁਖ ਭੂਖ ਸਦਮਾਰ, ਇਹ ਪੇ ਦਾਤ ਤੇਰੀ ਦਾਤਾਰ, ਬੰਦ ਖਲਾਸੀ ਭਾਣੈ ਹੋਏ, ਹੋਰ ਆਖ ਨਾ ਸਕੈ ਕੋਏ, ਜੇ ਕੋ ਖਾਏ ਕੋ ਆਖਣ ਪਾਏ, ਉਹ ਜਾਣੈ ਜੇਤੀਆਂ ਮੋਹੇ ਖਾਏ, ਆਪੇ ਜਾਣੈ ਆਪੇ ਦੇਹ, ਆਖੈ ਸੇ ਪੇ ਕੇਈ ਕੇ, ਜਿਸ ਨੋ ਬਖਸੇ ਸਿਫਤ ਸਾਲਾਹ, ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀ ਪਾਤਸ਼ਾਹ, ਅਮੁੱਲ ਗੁਣ ਅਮੁੱਲ ਵਾਪਾਰ, ਅਮੁੱਲ ਵਾਪਾਰੀਏ ਅਮੁੱਲ ਭੰਡਾਰ, ਅਮੁੱਲ ਆਵਹਿ ਮੁੱਲ ਲੈ ਜਾਹ, ਅਮੁੱਲ ਪਾਏ ਮੁੱਲ ਅਸਮਾਹੇ, ਅਮੁੱਲ ਧਰਮ ਮੁੱਲ ਦੀਵਾਣ, ਅਮੁੱਲ ਤੁਲ ਅਮੁੱਲ ਪ੍ਰਵਾਣ, ਅਮੁੱਲ ਬਖਸ਼ੀਸ ਮੁੱਲ ਨੀਸਾਣ, ਅਮੁੱਲ ਕਰਮ ਅਮੁੱਲ ਫੁਰਮਾਣ, ਅਮੁੱਲੋ ਅਮੁੱਲ ਆਖਿਆ ਨਾ ਜਾਏ, ਆਖ ਆਖ ਰਹੇ ਲਿਵ ਲਾਏ, ਆਖੈ ਵੇਦ ਪਾਠ ਪੁਰਾਣ, ਆਖੈ ਪੜ੍ਹੇ ਕਰਹਿ ਵਖਿਆਣ, ਆਖੈ ਬਰਮੇ ਆਖੈ ਇੰਦ, ਆਖੈ ਗੋਪੀ ਤੈ ਗੋਬਿੰਦ, ਆਖੈ ਈਸ਼ਰ ਆਖੈ ਸਿੱਧ, ਆਖੈ ਕੇਤੇ ਕੀਤੇ ਬੁੱਧ, ਆਖੈ ਦਾਨਵ ਆਖੈ ਦੇਵ, ਆਖੈ ਸੁਰ ਨਰ ਮੁਨ ਜਨ ਸੇਵ, ਕੇਤੇ ਆਖੈ ਆਖਣ ਪਾਹੇ, ਕੇਤੇ ਕਹਿ ਕਹਿ ਉਠ ਉਠ ਜਾਹੇ, ਕੇਤੇ ਕੀਤੇ ਹੋਰ ਕਰੇਹ, ਤਾਖ ਨਾ ਸਕੈ ਕੇਈ ਕੇ, ਜੇਵੜ ਪਾਵੈ ਤੇਵੜ ਹੋਏ, ਨਾਨਕ ਜਾਣੈ ਸੱਚਾ ਸੋਏ, ਜੇ ਕੋ ਆਖੈ ਬੋਲ ਵਿਗਾੜ, ਤਾਂ ਲਿਖੀਐ ਸਿਰ ਗਾ ਵਾਰਾ ਗਾ ਵਾਰ, ਸੋ ਦਾਰ ਕਿਹਾ ਸੋ ਘਰ ਕਿਹਾ, ਜਿਤ ਬਹਿ ਸਰਬ ਸੰਭਾਲੇ, ਵਾਜੇ ਨਾਦਾਂ ਨੇਕ ਅਸੰਖਾ, ਕੇਤੇ ਵਾਵਣ ਹਾਰੇ, ਕੇਤੇ ਰਾਗ ਭਰੀ ਸਿਉ ਕਈਨ, ਕੇਤੇ ਗਾਵਣ ਹਾਰੇ, ਗਾਵੈ ਤੋਨੋ ਪੌਣ ਪਾਣੀ ਬੈ ਸੰਤਰ, ਗਾਵੈ ਰਾਜਾ ਧਰਮ ਦੁਆਰੇ, ਗਾਵੈ ਚਿੱਤ ਗੁਪਤ ਲਿਖ ਜਾਣ ਹੈ, ਲਿਖ ਲਿਖ ਧਰਮ ਵਿਚਾਰੇ,
ਗਾਵੈ ਈਸ਼ਰ ਬਰਮਾ ਦੇਵੀ ਸੋਨ ਸਦਾ ਸਵਾਰੇ ਗਾਵੈ ਇੰਦੇ ਦਾਸਨ ਬੈਠੇ ਦੇਵਤਿਆਂ ਦਰ ਨਾਲੇ ਗਾਵੈ ਸਿੱਧ ਸਮਾਧੀ ਅੰਦਰ ਗਾਵਨ ਸਾਧ ਵਿਚਾਰੇ ਗਾਵਨ ਜਤੀ ਸਤੀ ਸੰਤੋਖੀ ਗਾਵੈ ਵੀਰ ਕਰਾਰੇ ਗਾਵਨ ਪੰਡਿਤ ਪੜ੍ਹਨ ਰਖੀਸਰ ਜੁਗ ਜੁਗ ਵੇਦਾਂ ਨਾਲੇ ਗਾਵੈ ਮੋਹਣੀਆਂ ਮਨ ਮੋਹਨ ਸੁਰਗਾ ਮਛ ਪਿਆਲੇ ਗਾਵਨ ਰਤਨੋ ਪਾਏ ਤੇਰੇ ਅੜਸੜ ਤੀਰਥ ਨਾਲੇ ਗਾਵੈ ਜੋਧ ਮਹਾਂ ਬਲਸੂਰਾ ਗਾਵੈ ਖਾਣੀ ਚਾਰੇ ਗਾਵੈ ਖੰਡ ਮੰਡਲ ਵਰ ਭੰਡਾ ਕਰ ਕਰ ਰੱਖੇ ਧਾਰੇ ਸੇਈ ਤੁਧਨੋ ਗਾਵੈ ਜੋਤ ਪਾਵਨ ਰਤੇ ਤੇਰੇ ਭਗਤ ਰਸਾਲੇ ਹੋਰ ਕੇਤੇ ਗਾਵਨ ਸੇ ਮੈਂ ਚਿੱਤ ਨ ਆਵਨ ਨਾਨਕ ਕਿਆ ਵਿਚਾਰੇ ਸੋਈ ਸੋਈ ਸਦਾ ਸਚ ਸਾਹਿਬ ਸਾਚਾ ਸਾਚੀ ਨਾਈ ਹੈ ਪੀ ਹੋਸੀ ਜਾਇ ਨ ਜਾਸੀ ਰਚਨਾ ਜਿਨ ਰਚਾਈ ਰੰਗੀ ਰੰਗੀ ਭਾਤੀ ਕਰ ਕਰ ਜਿਨਸੀ ਮਾਇਆ ਜਿਨੋ ਪਾਈ ਕਰ ਕਰ ਵੇਖਾ ਕੀਤਾ ਆਪਣਾ ਜਿਵ ਤਿਸ ਦੀ ਵਡਿਆਈ ਜੋ ਤਿਸ ਪਾਵੈ ਸੋਈ ਕਰਸੀ ਹੁਕਮ ਨਾ ਕਰਨਾ ਜਾਈ ਸੋ ਪਾਤਸ਼ਾਹੋ ਸਾਹਾ ਪਾਤਸ਼ਾਹਿਬ ਨਾਨਕ ਰਹਿਣ ਰੁਜਾਈ ਮੁੰਦਾ ਸੰਤੋਖ ਸਰਮਪਦ ਝੋਲੀ ਧਿਆਨ ਕੀ ਕਰੈ ਵਿਭੂਤ ਚਿੰਤਾ ਕਾਲ ਕੁਆਰੀ ਕਾਇਆ ਜੁਗਤ ਡੰਡਾ ਪ੍ਰਤੀਤ ਆਈ ਪੰਥੀ ਸਗਲ ਜਮਾਤੀ ਮਨ ਜੀਤੈ ਜਗ ਜੀਤ ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼ ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ਼ ਭੁਗਤ ਗਿਆਨ ਦਇਆ ਭੰਡਾਰਨ ਘਟ ਘਟ ਵਾਜੈ ਨਾਦ ਆਪ ਨਾਥ ਨਾਥੀ ਸਭ ਜਾ ਕੀ ਰਿੱਧ ਸਿੱਧ ਅਵਰਾ ਸਾਧ ਸੰਜੋਗ ਵਿਜੋਗ ਦੋਇ ਕਾਰ ਚਲਾਵੈ ਲੇਖੇ ਆਵੈ ਭਾਗ ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼ ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ਼ ਏਕਾ ਮਾਈ ਜੁਗਤ ਵਿਆਈ ਤਿੰਨ ਚੇਲੇ ਪ੍ਰਵਾਣ ਇੱਕ ਸੰਸਾਰੀ ਇੱਕ ਭੰਡਾਰੀ ਇੱਕ ਲਾਏ ਦੀ ਬਾਣ ਜਿਵਤ ਸੁਭਾਵੈ ਤਿਵੈ ਚਲਾਵੈ ਜਿਵ ਹੋਵੈ ਫੁਰਮਾਣ ਉਹ ਵੇਖੈ ਉਹਨਾਂ ਨਦਰ ਨ ਆਵੈ ਬਹੁਤਾ ਇਹੋ ਵਿਡਾਣ ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼ ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ਼ ਆਸਣ ਲੋਏ ਲੋਏ ਭੰਡਾਰ ਜੋ ਕਿਛ ਪਾਇਆ ਸੋ ਏਕਾ ਵਾਰ ਕਰ ਕਰ ਵੇਖੈ ਸਿਰਜਣਹਾਰ ਨਾਨਕ ਸੱਚੇ ਕੀ ਸਾਚੀ ਕਾਰ ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼ ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ਼ ਇੱਕ ਦੂਜੀ ਬਹੁ ਲੱਖ ਹੋਹੈ ਲੱਖ ਹੋਵੈ ਲੱਖ ਵੀਸ ਲੱਖ ਲੱਖ ਗੇੜਾ ਆਖੀਐ ਏਕ ਨਾਮ ਜਗਦੀਸ਼ ਇਹ ਤੁਰਾਹੇ ਪਤ ਪਵੜੀਆ ਚੜੀਆ ਹੋਏ ਕੀਸ ਸੁਣ ਗੱਲਾਂ ਆਕਾਸ ਕੀ ਕੀਟਾ ਆਈ ਰੀਸ ਨਾਨਕ ਨਦਰੀ ਪਾਈ ਐ ਕੂੜੀ ਕੂੜੈ ਠੀਸ ਆਖਣ ਜੋਰ ਚੁੱਪੈ ਨਹਿ ਜੋਰ ਜੋਰ ਨਾ ਮੰਗਣ ਦੇਣ ਨਾ ਜੋਰ ਜੋਰ ਨਾ ਜੀਵਨ ਮਰਨ ਨਹਿ ਜੋਰ ਜੋਰ ਨਾ ਰਾਜਮਾਲ ਮਨ ਸੋਰ ਜੋਰ ਨਾ ਸੁਰਤੀ ਗਿਆਨ ਵਿਚਾਰ ਜੋਰ ਨਾ ਜੁਗਤੀ ਛੁਟੈ ਸੰਸਾਰ ਜਿਸ ਹੱਥ ਜੋਰ ਕਰ ਵੇਖੈ ਸੋਏ ਨਾਨਕ ਉੱਤਮ ਨੀਚ ਨਾ ਕੋਏ ਰਾਤੀ ਰੁੱਤੀ ਥਿੱਤੀ ਵਾਰ ਪਵਨ ਪਾਣੀ ਅਗਨੀ ਪਾਤਾਲ ਤਿਸ ਵਿੱਚ ਧਰਤੀ ਥਾਪ ਰੱਖੀ ਧਰਮਸਾਲ ਤਿਸ ਵਿੱਚ ਜੀ ਜੁਗਤ ਕੇ ਰੰਗ ਤਿਨਕੇ ਨਾਮ ਅਨੇਕ ਅਨੰਤ ਕਰਮੀ ਕਰਮੀ ਹੋਏ ਵਿਚਾਰ ਸੱਚਾ ਆਪ ਸੱਚਾ ਦਰਬਾਰ ਤਿੱਥੈ ਸੋਹਣ ਪੰਚ ਪਰਵਾਣ ਨਦਰੀ ਕਰਮ ਪਵੈ ਨੀਸਾਣ ਕੱਚ ਪਕਾਈ ਉਥੈ ਪਾਏ ਨਾਨਕ ਗਇਆ ਜਾ ਪੈ ਜਾਏ ਧਰਮ ਖੰਡ ਕਾ ਇਹੋ ਧਰਮ ਗਿਆਨ ਖੰਡ ਕਾ ਆਖੋ ਕਰਮ ਕੇਤੇ ਪਵਨ ਪਾਣੀ ਵੈ ਸੰਤਰ ਕੇਤੇ ਕਾਨ ਮਹੇਸ਼ ਕੇਤੇ ਬਰਮੇ ਘਾੜਤ ਕੜੀਐ ਰੂਪ ਰੰਗ ਕੇ ਵੇਸ ਕੇਤੀਆ ਕਰਮ ਭੂਮੀ ਮੇਰ ਕੇਤੇ ਕੇਤੇ ਧੂਪ ਦੇਸ ਕੇਤੇ ਇੰਦ ਚੰਦ ਸੂਰ ਕੇਤੇ ਕੇਤੇ ਮੰਡਲ ਦੇਸ ਕੇਤੇ ਸਿੱਧ ਬੁੱਧ ਨਾਥ ਕੇਤੇ ਕੇਤੇ ਦੇਵੀ ਵੇਸ ਕੇਤੇ ਦੇਵ ਦਾਨਵ ਮੁਨ ਕੇਤੇ ਕੇਤੇ ਰਤਨ ਸਮੁੰਦ ਕੇਤੀਆ ਖਾਣੀ ਕੇਤੀਆ ਬਾਣੀ ਕੇਤੇ ਪਾਤ ਨਰਿੰਦ ਕੇਤੀਆ ਸੁਰਤੀ ਸੇਵਕ ਕੇਤੇ ਨਾਨਕ ਅੰਤ ਨਾ ਅੰਤ ਗਿਆਨ ਖੰਡ ਮਹਿ ਗਿਆਨ ਪ੍ਰਚੰਡ ਤਿੱਥੈ ਨਾਦ ਵਿਨੋਦ ਕੋਟ ਆਨੰਦ ਸਰਮ ਖੰਡ ਕੀ ਬਾਣੀ ਰੂਪ ਤਿੱਥੈ ਘਾੜਤ ਘੜੀਐ ਬਹੁਤ ਅਨੂਪ ਤਾਕੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਥੀਆਂ ਨਾ ਜਾਹੇ ਜੇ ਕੋ ਕਹਿ ਪਿਛੈ ਪਛਤਾਏ ਤਿੱਥੈ ਘੜੀਐ ਸੁਰਤ ਮਤ ਮਨ ਬੁੱਧ ਤਿੱਥੈ ਘੜੀਐ ਸੁਰਾਂ ਸਦਾ ਕੀ ਸੁਧ
ਕਰਮਖੰਡ ਕੀ ਬਾਣੀ ਜੋਰ, ਤਿੱਥੈ ਹੋਰ ਨਾ ਕੋਈ ਹੋਰ, ਤਿੱਥੈ ਜੋਧ ਮਹਾਬਲ ਸੂਰ, ਤਿਨ ਮੈਂ ਰਾਮ ਰਹਿਆ ਭਰਪੂਰ, ਤਿੱਥੈ ਸੀਤੋ ਸੀਤਾ ਮੈਂ ਮਮਾਹੇ, ਤਾ ਕੇ ਰੂਪ ਨਾ ਕਥਨੇ ਜਾਹੇ, ਨਾ ਓਹੇ ਮਰਹਿ ਨਾ ਠਾਗੇ ਜਾਹੇ, ਜਿਨ ਕੈ ਰਾਮ ਵਸੈ ਮਨ ਮਾਹੇ, ਤਿੱਥੈ ਭਗਤ ਵਸੈ ਕੇ ਲੋ, ਕਰੈ ਆਨੰਦ ਸੱਚਾ ਮਨ ਸੋਏ, ਸੱਚ ਖੰਡ ਵਸੈ ਨਿਰੰਕਾਰ, ਕਰ ਕਰ ਵੇਖੈ ਨਦਰ ਨਿਹਾਲ, ਤਿੱਥੈ ਖੰਡ ਮੰਡਲ ਵਰ ਭੰਡ, ਜੇ ਕੋ ਕਥੈ ਤਾਂ ਅੰਤ ਨਾ ਅੰਤ, ਤਿੱਥੈ ਲੋ ਅਲੋ ਆਕਾਰ, ਜਿਵ ਜਿਵ ਹੁਕਮ ਤਿਵੈ ਤਿਵਕਾਰ, ਵੇਖੈ ਵਿਗਸੈ ਕਰ ਵਿਚਾਰ, ਨਾਨਕ ਕਥਨਾ ਕਰੜਾ ਸਾਰ, ਜਾਤ ਪਹਾਰਾ ਧੀਰਜ ਸੁਨਿਆਰ, ਅਹਰਣ ਮਤ ਵੇਦ ਹਥਿਆਰ, ਪਾਉ ਖੱਲਾ ਅਗਨ ਤਪਤਾਓ, ਭਾਂਡਾ ਪਾਉ ਅੰਮ੍ਰਿਤੋ ਤਿਤਾਲ, ਘੜੀਆ ਸ਼ਬਦ ਸੱਚੀ ਟਕਸਾਲ, ਜਿਨ ਕਉ ਨਦਰ ਕਰਮ ਤਿਨ ਕਾਰ, ਨਾਨਕ ਨਦਰੀ ਨਦਰ ਨਿਹਾਲ। ਸਲੋਕ ਪਵਨ ਗੁਰੂ ਪਾਣੀ ਪਿਤਾ ਮਾਤਾ ਧਰਤ ਮਹਤ, ਦਿਵਸ ਰਾਤ ਦੋਇ ਦਾਈ ਦਾਇਆ, ਖੇਲੈ ਸਕਲ ਜਗਤ, ਚੰਗੇ ਆਈਆ ਬੁਰੇ ਆਈਆ, ਵਾਚੈ ਧਰਮ ਹਦੂਰ, ਕਰਮੀ ਆਪੋ ਆਪਣੀ, ਕੇ ਨੇੜੈ ਕੇ ਦੂਰ, ਜਿਨੀ ਨਾਮ ਧਿਆਇਆ ਗਏ ਮਸਕਤ ਕਾਲ, ਨਾਨਕ ਤੇ ਮੁਖ ਉਜਲੇ ਕੇਤੀ ਛੁੱਟੀ ਨਾਲ, ਜਿਨੀ ਨਾਮ ਧਿਆਇਆ ਗਏ ਮਸਕਤ ਕਾਲ, ਨਾਨਕ ਤੇ ਮੁਖ ਉਜਲੇ ਕੇਤੀ ਛੁੱਟੀ ਨਾਲ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਹਰ ਚਰਨ ਕਮਲ ਕੀ ਟੇਕ, ਹਰ ਚਰਨ ਕਮਲ ਕੀ ਟੇਕ, ਸਤਿਗੁਰ ਦਿੱਤੀ ਤੁਸ ਕੈ, ਸਤਿਗੁਰ ਦਿੱਤੀ ਤੁਸ ਕੈ, ਬਲਰਾਮ ਜੀਓ ਬਲਰਾਮ ਜੀਓ ਬਲਰਾਮ ਜੀਓ, ਹਰ ਚਰਨ ਕਮਲ ਕੀ ਟੇਕ, ਹਰ ਚਰਨ ਕਮਲ ਕੀ ਟੇਕ, ਸਤਿਗੁਰ ਦਿੱਤੀ ਤੁਸ ਕੈ, ਸਤਿਗੁਰ ਦਿੱਤੀ ਤੁਸ ਕੈ, ਬਲਰਾਮ ਜੀਓ ਬਲਰਾਮ ਜੀਓ ਬਲਰਾਮ ਜੀਓ, ਹਰ ਚਰਨ ਕਮਲ ਕੀ ਟੇਕ। ਭੰਡਾਰ ਸਭ ਕਿਛ ਹੈ ਘਰ ਤਿਸ ਕੈ, ਸਭ ਕਿਛ ਹੈ ਘਰ ਤਿਸ ਕੈ, ਬਲਰਾਮ ਜੀਓ ਬਲਰਾਮ ਜੀਓ ਬਲਰਾਮ ਕਮਲ ਕੀ ਟੇਕ, ਹਰ ਚਰਨ ਕਮਲ ਕੀ ਟੇਕ, ਸਤਿਗੁਰ ਦਿੱਤੀ ਤੁਸ ਕੈ, ਸਤਿਗੁਰ ਦਿੱਤੀ।
ਦਿੱਤੀ ਤੁਸਕ ਬਲਰਾਮ ਜਿਓ ਬਲਰਾਮ ਜਿਓ ਬਲਰਾਮ ਜਿਓ ਹਰਿ ਚਰਨ ਕਮਲ ਕੀ ਦੇਖ ਬਾਬਲ ਮੇਰਾ ਵੱਡ ਸਮਰੱਥ ਬਾਬਲ ਮੇਰਾ ਵੱਡ ਸਮਰੱਥ ਕਰਨ ਕਾਰਣ ਪ੍ਰਭਾਰਾ ਕਰਨ ਕਾਰਣ ਪ੍ਰਭਾਰਾ ਜਿਸ ਸਿਮਰਤ ਦੁੱਖ ਕੋਈ ਨਾ ਲਾਗੇ ਜਿਸ ਸਿਮਰਤ ਦੁੱਖ ਕੋਈ ਨਾ ਲਾਗੇ ਪੌਜਲ ਪਾਰ ਉਤਾਰਾ ਬਲਰਾਮ ਜਿਓ ਹਰਿ ਚਰਨ ਕਮਲ ਕੀ ਦੇਖ ਹਰਿ ਚਰਨ ਕਮਲ ਕੀ ਦੇਖ ਸਤਿਗੁਰ ਦਿੱਤੀ ਤੁਸਕੈ ਸਤਿਗੁਰ ਦਿੱਤੀ ਤੁਸਕੈ ਬਲਰਾਮ ਜਿਓ ਬਲਰਾਮ ਬਲਰਾਮ ਜਿਓ ਹਰਿ ਚਰਨ ਕਮਲ ਕੀ ਦੇਖ ਹਰਿ ਚਰਨ ਕਮਲ ਕੀ ਦੇਖ ਹਰਿ ਚਰਨ ਕਮਲ ਕੀ ਦੇਖ ਰਹੋ ਸਾਹਿਬ ਕੀ ਟੇ ਨਾਮੋ ਹੈ ਮੋਹਣੀ ਰਹੋ ਸਾਹਿਬ ਕੀ ਤੇ ਨਾਮੋ ਹੈ ਮੋਹਣੀ ਸਾਹਿਬ ਕੀ ਟੇ ਨਾਮੋ ਹੈ ਮੋਹਣੀ ਰਹੋ ਸਾਹਿਬ ਕੀ ਟੇ ਨਾਮੋ ਹੈ ਮੋਹਣੀ ਮੈਂ ਅੰਜਲੇ ਹਰ ਨਾਮ ਲਕੁਟੀ ਟੋਹਣੀ ਮੈਂ ਅੰਜਲੇ ਹਰ ਨਾਮ ਲਕੁਟੀ ਟੋਹਣੀ ਰਹੋ ਸਾਹਿਬ ਕੀ ਟੇ ਨਾਮੋ ਹੈ ਮੋਹਣੀ ਰਹੋ ਸਾਹਿਬ ਕੀ ਟੇ
ਲਕੁਟੀ ਟੋਹਣੀ ਮੈਂ ਅੰਧਲੇ ਹਰ ਨਾਮ ਲਕੁਟੀ ਟੋਹਣੀ ਰਹੋ ਸਾਹਿਬ ਕੀ ਟੇ ਨਾਮ ਹੈ ਮੋਹਣੀ ਸਾਹਿਬ ਕੀ ਤੇ ਨਾਮ ਹੈ ਮੋਹਣੀ ਰਹੋ ਸਾਹਿਬ ਕੀ ਤੇ ਨਾਮ ਹੈ ਮੋਹਣੀ ਮੈਂ ਅੰਧਲੇ ਹਰ ਨਾਮ ਲਕੁਟੀ ਟੋਹਣੀ ਮੈਂ ਅੰਧਲੇ ਹਰ ਨਾਮ ਲਕੁਟੀ ਟੋਹਣੀ ਰਹੋ ਸਾਹਿਬ ਕੀ ਤੇ ਸਾਹਿਬ ਕੀ ਤੇ ਨਾਮ ਹੈ ਮੋਹਣੀ ਸਾਹਿਬ ਕੀ ਤੇ ਨਾਮ ਹੈ ਮੋਹਣੀ।
धन गुरु नानक धन गुरु नानक धन गुरु नानक धन गुरु नानक। मेरे धन गुरु गोविंद सिंह जी महाराज आनंदपुर साहिब में विराजमान है, संगत बैठी है। गुरु गोविंद सिंह जी महाराज की निगाह पड़ी एक नागा साधु जिसके शरीर पर कोई वस्त्र नहीं, वो दरबान से कह रहा है कि मुझे भीतर जाने दो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक धन गुरु नानक। पर जो पहरेदार हैं वो रोक रहे हैं कि भाई इस घर की ये मर्यादा नहीं है, अगर तुम्हें अंदर जाना है तो शरीर पर कपड़ा लो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक धन गुरु नानक। वो फिर से विनती कर रहा है कि मुझे भीतर जाने दो ऐसे ही, पर पहरेदार रोक रहे हैं। मेरे धन गुरु गोविंद सिंह जी महाराज अंतरजामी पातशाह पहरेदारों को इशारा किया, भाई इसे भीतर ऐसे ही आने दो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक धन गुरु नानक धन गुरु नानक धन गुरु नानक। एक बात छोटी सी यहां पर समझनी होगी मेरे ख्याल से, मर्यादा बहुत जरूरी है, बहुत जरूरी। पर जहां प्रेम आ जाए ना वहां मर्यादा का कोई मतलब नहीं रहता। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक धन गुरु नानक धन गुरु नानक धन गुरु नानक। जहां प्रेम आ जाए, कई लोग मर्यादा को लेकर ही झगड़ते रहते हैं, ज्यादातर उनके अंदर प्रेम की कमी होती है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक धन गुरु नानक। मर्यादा जरूरी है, क्योंकि बाबा नंद सिंह जी वचन करते थे, नदी मर्यादा में चल रही है तो अच्छी लगती है, मर्यादा तोड़ दी बाढ़ आ जाती है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक धन गुरु नानक। स्त्री घर की मर्यादा तोड़ दे, पति घर की मर्यादा तोड़ दे, घर टूट जाते हैं। मर्यादा जरूरी है पर प्रेम से ऊपर नहीं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक धन गुरु नानक। यहाँ पर गुरु गोविंद सिंह जी महाराज ने साबित कर दिया, कोई नगन आएगा हम आने नहीं देंगे। गुरु गोविंद सिंह जी महाराज ने उसके भीतर प्रेम देखा, बुला लिया। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक धन गुरु नानक धन गुरु नानक धन गुरु नानक। उसने बड़े ही श्रद्धा भावना से एक फूल लेकर आया अपने हाथ में, गुरु गोविंद सिंह जी महाराज के चरणों में रखकर दंडवत प्रणाम किया। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक धन गुरु नानक। मेरे गुरु गोविंद सिंह जी महाराज ने वो फूल उठाया और कहने लगे कि हे साधु जी, इतनी तकलीफ करने की क्या जरूरत थी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक धन गुरु नानक। तो उस नागा साधु ने बड़े विनम्रता से जवाब दिया, कहने लगा कि सुन रखा है कि किसी गुरु पीर के पास खाली हाथ नहीं जाते, और मेरे पास तो कुछ था ही नहीं, बस एक फूल ही ला सका हूँ। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक धन गुरु नानक। मेरे धन गुरु गोविंद सिंह जी महाराज कहने लगे, भाई ये गुरु नानक का घर है, यहां पर यह नहीं देखा जाता कि हाथ में क्या है, यहां पर यह देखा जाता है कि हृदय में क्या है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक धन गुरु नानक धन गुरु नानक धन गुरु नानक। और तेरा हृदय पढ़ के ही हमने तुझे भीतर बुलाया है,
पूछो क्या पूछना है, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। गुरु गोविंद सिंह जी महाराज अंतर्जामी पातशाह जानते थे कि ये कुछ सवाल लेकर आया है। इसने सवाल किए पातशाह, आप देख ही रहे हो कि कितनी उम्र बीत गई है, जो जिसने रास्ता बताया मैंने वो इख्तियार किया, पर अभी तक कोई बात नहीं बनी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। आप कोई ऐसा रास्ता बताओ कि फकीरी अवस्था मिल जाए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। ये फकीरी अवस्था कहने में बहुत सारे लोग खुद को फकीर बुलाते हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। फकीर, बाबा नंद सिंह जी तीन अक्षरों का अर्थ किया करते थे, फाका रख। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। फाका रख, मिल गया भोजन तो शुक्र है, नहीं मिला उससे ज्यादा शुक्र कर। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। कौन करता है फकीर के अर्थ। फ के बाद आता है क, बाबा नंद सिंह जी के वचन, किनारा कर दुनिया से किनारा कर ले। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। काम क्रोध लोभ मोह अहंकार इन इंद्रियों से किनारा कर ले। रहम कर हर जीव पर बिना किसी वितकरे के, अगर ये फ क र है तो फकीर है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। गुरु गोविंद सिंह जी महाराज ने यहाँ पर इस नागा साधु को कुछ वचन किए हैं जो बहुत ही कीमती हैं सात संगत जी। गुरु गोविंद सिंह जी महाराज कहने लगे, सुनिए साधु महाराज, आप शरीर पर वस्त्र पहने या नागे रहें ये आपकी मर्जी है, पर इससे भगवान की प्राप्ति जल्दी हो जाएगी या लेट होगी इससे कोई लेना देना नहीं है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। आप वस्त्र पहने या ना पहने आपकी चॉइस है, पर अगर आप कहेंगे कि मैं नागा रहूंगा मुझे भगवान जल्दी मिल जाएंगे, ऐसा नहीं है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। दूसरी बात गुरु गोविंद सिंह जी महाराज ने कही कि तुमने अभी तक गुरु धारण नहीं किया है, गुरु धारण करो। तीसरी वचन गुरु गोविंद सिंह जी महाराज ने किया, कहने लगे ध्यान से सुनो, तुम तप कर रहे हो विभूतियां बाल कर, ये कल युग है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। इस युग में नाम की महिमा है, नाम की बड़ियाई है, नाम जपोगे तो उसकी नजर होगी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। सारा जीवन भटकते रहो तप करते रहो, बिना नाम के तप करने से तुम्हें शक्तियां आ जाएंगी। गुरु गोविंद सिंह जी महाराज से कह रहे हैं शक्तियों की प्राप्ति हो जाएगी पर नदर नहीं होगी गुरु की। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। और जब तक नदर नहीं होगी बेपरवाह अवस्था नहीं मिलेगी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। ये है आज का टॉपिक, बेपरवाह। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। इस बात को समझना साथ संगत, बेपरवाह अवस्था गुरु गोविंद सिंह जी महाराज के वचन, नाम जपने से गुरु की नजर होती है और गुरु की नजर होने से बेपरवाह अवस्था मिलती है। बेपरवाह अवस्था किसे कहते हैं थोड़ा सा इसे समझ लें। हम सब अपने जीवन में कोई भी कार्य करते हैं तो पहले सबसे पहले हमारे दिमाग में ये आता है कि लोग क्या कहेंगे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। हम उस हिसाब से चलते हैं, शादी करने जा रहे हैं लोग क्या कहेंगे, ये करने जा रहे हैं लोग क्या कहेंगे, वो करने जा रहे हैं, क्योंकि हम परवाह करते हैं हर एक की। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। वो किसी ने बड़ा प्यारा लिखा है ना कि 20 साल की उम्र तक मैं ये सोचता रहा
कि ये करूंगा तो लोग क्या कहेंगे। 30 साल की उम्र तक काम ढूंढता रहा कि कौन सा काम करूं, ये करूं तो लोग क्या कहेंगे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। 40 साल की उम्र तक ये सोचता रहा कि लोग क्या कहेंगे। कहने लगा जब अभी अस्पताल के बिस्तर पर लेटा हूं 60 साल की उम्र में तो अब समझ में आया कि लोग तो मेरे बारे में सोच ही नहीं रहे थे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। हम सारा जीवन लोगों की परवाह करके बिता देते हैं, नेक काम करने से भी डरते हैं कि ये सोच के कि लोग क्या कहेंगे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। बेपरवाह वो अवस्था है जिसमें इंसान सिर्फ एक चीज की फिक्र करता है कि वो क्या कहेगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। परवाह नहीं किसे केरी बाज सच्चा नाए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जिसे बेपरवाह अवस्था मिल गई उसके जीवन से दुख ही खत्म हो गए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। कहते तो सभी हैं कुछ तो लोग कहेंगे, कहते सभी हैं पर डरते भी सभी हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। ये अवस्था गुरु बख्शता है साथ संगत। वो कैसे मिलेगी? गुरु गोविंद सिंह जी महाराज कह रहे हैं तू नाम जप, नाम जपने से उसकी नदर हो जाएगी, नदर करे ता सिमरिया जाए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अगर सिमरन शुरू हो गया है, नाम जपने का मन करता है, समझ लेना गुरु की नजर हो गई है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। और नजर हो गई है, सिमरन कर रहे हो तो बेपरवाह अवस्था मिलनी शुरू हो जाएगी। आस्ते आस्ते ये परवाह करनी छोड़ दोगे कि लोग क्या कहते हैं, एक ही चीज की परवाह होगी कि गुरु क्या कहेगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अब लोग बूढ़े होने के बाद भी बाल काले करते हैं, क्यों? लोग क्या कहेंगे। और जो गुरुमुख होते हैं वो नहीं करते, क्यों? उन्हें डर लगता है अगर काले किए तो गुरु क्या कहेगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। हम लोग लापरवाह लोग हैं और जिस अवस्था के दास बात कर रहे हैं वो है बेपरवाह। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। रहो साहेब की टेक ना मोह है मोहनी। गुरु नानक पातशाह का यह शब्द है, वो कह रहे हैं कि मैं गुरु के शरण में रहता हूं, अपने निरंकार के शरण में। इसलिए उसके शरण में रहने से क्या हो गया है कि ये माया जिसने सारे जग को मोह कर रखा है मुझे नहीं मोह पाती। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। रहो साहेब की टेक ना मोह है मोहनी, मुझे नहीं मोह पाती वो क्योंकि मैं गुरु के शरण में हूँ। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। मैं अंधले हर नाम लकुटी टोहनी। अंधे की सहारा क्या होता है? लकड़ी, जिसे वो टोह टोह कर चलता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। गुरु नानक पाशा कहते हैं हे वाहेगुरु तेरा नाम मुझे अंधे का वो लकड़ी है, वो सहारा है। जैसे एक अंधा लकड़ी के बिना नहीं चल सकता, मैं तेरे नाम के बिना नहीं चल सकता। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। रहो साहिब की टेक ना मोह है मोहनी। इन माया जग मोहया विरला बुझे कोई। ये विरलों की अवस्था है, इस माया ने हर एक को मोह लिया है पर विरला इसको बूझ कर इसके ऊपर कंट्रोल कर पाता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। और वो बनता है बेपरवाह। ये इतनी प्यारी अवस्था है साध संगत जी, जिसे ये मिल जाए आप सोचो ना, जरा विचार करके देखो। हम डर डर के जीते हैं कि लोग क्या कहेंगे, अगर ये डर ही खत्म हो जाए एक आजाद। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। उसे फिर परवाह नहीं होती, लोग चाहे उसकी उस्तत करें, उस्तत कोई कितनी भी करे उसकी, वो अहंकार नहीं करता,
कोई निंदा करे वो बुरा नहीं मानता। हर जी बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। हाँ परवाह होती है उसे कि मेरा अमृत वेला ना छूट जाए, परवाह होती है कि मेरा नित्यनेम ना छूट जाए, मेरा गुरु क्या कहेगा। हर जी बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। मैं अंधले हर नाम लखुटी टोहनी, मैं अंधले हर नाम लखुटी टोहनी, मैं अंधले हर नाम लखुटी टोहनी, साहेब की टे नामो है मोहनी, रहो साहेब की टे नामो है मोहनी, रहो साहेब की टे नामो है मोहनी, रहो साहेब की टे नामो है मोहनी। बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। बाबा आनंद सिंह जी जंगल में बैठे हैं, पूर्णमासी का दिहाड़ा है, बहुत गिनती में संगत भी जंगल में बैठी है, पहाड़ी इलाका है देहरादून का। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। गुरु साहब जी का प्रकाश है, जंगल में मंगल हुआ हुआ है, बाबा आनंद सिंह जी वहां बैठे हैं, संगत बैठी है, रागी कीर्तन कर रहे हैं। एक फकीर कहीं से आ गया, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। वो भी माथा टेक कर पास में बैठ गया। जब कीर्तन का भोग पड़ा, बाबा आनंद सिंह जी ने फकीर से पूछा, साई कैसे आना हुआ। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। कहने का मेरा एक सवाल है, मैं सारी दुनिया भटका हूं, वो सवाल का जवाब मुझे नहीं मिला है, मुझे तसल्ली नहीं हुई है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। बाबा आनंद सिंह जी पूछे क्या पूछना है, तो उस फकीर ने सवाल किया कि मुझे ये बताइए कि त्याग क्या होता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। त्याग क्या होता है, मैंने बहुत लोगों से पूछा है, बड़े बड़े लोगों के पास किया, उन्होंने बताया है कि त्याग ऐसा होता है ऐसा होता है, पर मेरा मन अभी तक सेटिस्फाइड नहीं हुआ। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। बाबा आनंद सिंह जी ने साथ संगत जी कोई जवाब नहीं दिया, आंखें बंद करके फिर से बैठ गए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। भोग पड़ा, बाबा आनंद सिंह जी उठे और चले गए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। वहां पर पदार्थों का अंबार पड़ा है, संगत ने लाकर चढ़ाए हैं, सेवादार है, बहुत सारी संगत है,
बड़ा प्यारा सजा हुआ है सब कुछ। बाबा आनंद सिंह जी उठे और चले गए तो संगत ने सोचा कि अभी आ जाएंगे। थोड़ा समय हुआ, एक घंटा दो घंटा, कई काफी समय हो गया, सुबह हो गई, बाबा आनंद सिंह जी नहीं आए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। पहरेदार सेवादार ढूंढने निकल पड़े पर थककर वापस आ गए, बाबा आनंद सिंह जी नहीं मिले। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। संगत ने पूछा उस फकीर से, भाई आपने पूछा क्या था, क्या पूछा था जिससे बाबा आनंद सिंह जी उठकर चले ही गए? ना कोई सेवादार साथ में लिया है, ना कोई बस्तर साथ में लिया है, ना कोई सामान, कुछ भी नहीं उठाया, बस चले गए। तो वो फकीर रो पड़ा, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। कहने लगा, आज तक मुझे लोगों ने बताया था कि त्याग ऐसे होता है, त्याग ऐसे होता है, त्याग ऐसे होता है, पर बाबा आनंद सिंह जी ने करके दिखाया। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। बेपरवाह उठकर चले गए कि त्याग ऐसा होता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। किसी चीज की जरूरत नहीं, कोई सेवादार नहीं जंगल में। और बाबा आनंद सिंह जी उस समय के बाद 6 महीने बाद मिले थे, जंगल में बैठे हुए थे समाधि लगाकर। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। ना कोई सेवादार, ना कोई बस्तर, ना कुछ। फकीर ने पूछा त्याग होता क्या है, करके दिखाया ऐसा होता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। ये कौन कर सकता है? वाणी कहती है, क्या कहती है, श्रवण कीजिए। संतन अवर न काहु जानी, संतन अवर न काहु जानी, बेपरवाह सदा रंग हर के, जाको पाख स्वामी, जाको पाख स्वामी। मैं अंधले हर ना लकुटी टोहनी, मैं अंधले हर ना लकुटी टोहनी, मैं अंधले हर ना लकुटी टोहनी, रहो साहेब की टे नामो है मोहनी, रहो साहेब की टे नामो है मोहनी, रहो साहेब की टे नामो है मोहनी, रहो साहेब की टे नामो है मोहनी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। संतन बिन अवर ना दाता काहू जानी, ध्यान से सुनना साथियों। संतन अवर ना काहू जानी, बेपरवाह सदा रंग हर के, जाको पाक स्वामी। इन पंक्तियों के अर्थ को समझने की कोशिश करें। बेपरवाह सदा रंग हर के, बेपरवाह अवस्था में जिसे यह अवस्था मिल जाए वो हमेशा प्रभु के नाम के रंग में रंगा रहता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जाको पाक स्वामी, जिसका पक, जिसका पक्ष वो गुरु नानक ले लेता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अब आपको पता हो, आपका केस चल रहा है अदालत में कि जज आपका वाकिफ है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। आप ही की तरफ है तो डर कहाँ। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। जिसने फैसला सुनाना हो वही आपके पक्ष में हो,
तो डर किस बात का। इसलिए ये जो बेपरवाह अवस्था उन्हें मिलती है, उन्हें फिर कोई डर नहीं रहता किसी का। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, क्योंकि उनके पक्ष में गुरु खुद आकर खड़ा होता है। जाको पाख स्वामी, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। ये बेपरवाह अवस्था की सबसे बड़ी मिसाल अगर इतिहास में मिलती है ना सात संगत जी, वैसे तो कई हैं, पर एक बड़ी कमाल की मिसाल है, शायद लोगों ने नाम सुना आप लोगों ने, सरमद फकीर। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। ये इतनी कमाई वाला फकीर हुआ है, फकीरी अवस्था जिसे सच में फकीर कहते हैं वो अवस्था इसकी, इतनी कमाई वाला कि पूरा दिल्ली इसके नाम से कांपता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, क्योंकि मस्त मौला है, कोई इसकी सेवा करके इसे खुश कर दे तो जो मुंह से कहे वो पूरा हो जाता है उसी वक्त तत्काल। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, कोई इसे नाराज कर दे ये मुंह से कुछ कह दे उसका काम खराब हो जाता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। ये बाजार में जहां से गुजरता है, दिल्ली के बाजार से, लोग सर झुका के खड़े हो जाते हैं, हाथ जोड़कर दूर हट जाते हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। ये ऐतिहासिक घटना औरंगजेब के समय की साथ संगत, कमाल की घटना है। औरंगजेब बादशाह बनना चाहता था, सब जानते हैं। इसका बड़ा भाई दारा शिको, गद्दी उसे मिलने वाली थी, और औरंगजेब ने, हिस्ट्री सब जानते होंगे, औरंगजेब ने अपने भाई का कत्ल करवा दिया था गद्दी के लिए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। ये फकीर, सरमद फकीर, ये अक्सर बाजार में घूमते हुए कहा करता था लोगों से कि दारा शिको सच्चा पातशाह हो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। आओ ये आवाज के बीच में दो पंक्तियां पढ़ लें, फिर कथा करते हैं। मैं अंधले हर नाम लकुटी टोहनी, रहो साहेब की टे नामो है मोहनी, रहो साहेब की टे नामो है मोहनी, रहो साहेब की टे नामो है मोहनी, रहो साहेब की टे नामो है मोहनी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। इस सरमद फकीर बाजार से गुजरता है और कहता है कि दारा शिको सच्चा पातशाह हो। औरंगजेब को इस बात का पता है कि यह फकीर क्या है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, वो भी इसे डरता है। और जब ये कहता है कि सच्चा पातशाह हो, कि दारा शिको ही बनेगा सच्चा पातशाह, तो सर औरंगजेब ने जब अपने भाई का कत्ल करवा दिया तो सरमद फकीर को बुलाया। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, कहने लगा सारे बाजार में घूमकर कहते रहते थे कि दारा शिको सच्चा पातशाह हो, पर सिंहासन पे तो मैं बैठा हूँ। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, मैंने उसे मरवा दिया, तुम्हारी बात झूठी साबित हो गई, और लोग कहते कि तुम्हारे मुंह से निकला हुआ लफ्ज झूठा नहीं होता। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। ये सरमद फकीर, कभी शरीर पे कपड़े हैं कभी नहीं है, बेपरवाह,
कोई परवाह ही नहीं उसे किसी की। कहने लगा, औरंगजेब तू वो नहीं दे सकता जो मैं देख सकता हूं। मैंने कहा, दाराशुक को सच्चा पातशाह हो, वो कहीं पर पातशाह बनकर बैठा है। तेरा ये सिंहासन तो झूठा है, आज है कल नहीं रहेगा। जिस पर वो बैठा है वो हमेशा के लिए है। प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक। औरंगजेब कहने लगा, भी मुझे ऐसी फोकी बातें मत बताओ, मैं नहीं मानता तुम्हारी बातों पर। तो सरमद फकीर कहता है, रात को देख लेना, सब अपनी आंखों से देख लेना। प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक। सरमद फकीर चला जाता है। औरंगजेब रात को जब सोता है सपना देखता है। क्या देखता है? कि दरगाह में दाराशिको पातशाह की अवस्था मिली है उसे, पातशाह बनकर बैठा है उसका बड़ा भाई, और ये जो औरंगजेब है उसका नौकर है। प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक। बाहर नौकर बनकर बैठा है, औरंगजेब की अवस्था वहां नौकर की है, और दाराशिको पातशाह बनकर बैठा है। इसकी नींद खुल जाती है, फिर से बुलाता है सरमद फकीर को। कहने लगा, ये तो सपना है, मैं सपने पर कैसे विश्वास करूं? सरमद फकीर कहने लगा, मैं तुम्हें दिखा दूं परतक, पर तुम्हारी वो अवस्था नहीं है, तुम पापी इंसान हो। प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक। तुम दोजख में जाओगे, तुम्हें नहीं दिखा सकता, पर तुम्हारा ये जो पीछे सैनिक खड़ा है ये बड़े निर्मल दिल का है। प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक। इसका हृदय बड़ा साफ है, मैं इसे जानता नहीं, इसे मेरे पास भेजो। औरंगजेब इशारा करता है, सैनिक आगे आता है। दाराशिको अपना हाथ उसके सर पे रख देता है। प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक। सरमद फकीर अपना हाथ उस सैनिक के सर पे रख देता है, और वो सारा नजारा जो औरंगजेब ने रात को देखा था वो बताना शुरू करता है। प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक। कहता है, वहां पर तो दाराशिको आपके बड़े भाई सिंहासन पर विराजमान है, और आप जैसे कहने लगता है कि वो नौकर है, औरंगजेब रोक देता है। प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक, कि सबके सामने मत बोलो कि मैं वहां नौकर बैठा हूँ। प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक। औरंगजेब डर जाता है, हाथ जोड़ देता है, सरमद फकीर चला जाता है। ये सरमद फकीर दिल्ली की गलियों में घूमता है, एक बच्चे से बड़ा प्रेम करता है, एक बालक, ना जाने क्यों उसकी हर बात मानता है। उस बालक के घर वाले उस बालक को कहते हैं कि सरमद फकीर पहुंचा हुआ पीर है, इसे कहो कि मुझे 10,000 मोहरे चाहिए। प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक। वो दे देगा, हम गरीब हैं। वो बालक सहज सुबह से कह देता सरमद फकीर को, मुझे 10,000 मोहरे चाहिए। सरमद फकीर लकड़ियों के टुकड़े उठाता है साथ संगत, जैसे माचिस की काड़ियां होती है ना, उसके टुकड़े ऐसे हाथ से ऐसे लकड़ी जोड़ के धागे बांध के एक कुर्सी जैसा बनाता है कुछ। प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। और कहता है, ये है दिल्ली का तख्त, बाजार में जाकर बेच दे। कह दे सरमद फकीर ने दिया है, जो इस तख्त को 10,000 मुद्राओं में खरीद लेगा दिल्ली के तख्त पर बैठ जाएगा। प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। ये ऐतिहासिक घटना है साथ संगत जी। सरमद फकीर, एक फकीर दिल्ली का तख्त बेच रहा है गलियों में। प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक। वो बच्चा बेचता है, सरमद फकीर ने बनाया है तख्त, जो खरीदेगा 10,000 स्वर्ण मुद्राओं में दिल्ली का तख्त उसका। ये बोलते बोलते शहरों में घूम रहा है, सैनिक दौड़ कर जाते हैं, औरंगजेब को ये बात बताते हैं। औरंगजेब घबरा जाता है,
जानता है कि सरमद फकीर क्या है। यार से बोलियो धन गुरु नानक। कहता है फटाफट मोहरे देकर उस लड़के को सिंहासन खरीद लो, कहीं मेरा सिंहासन न चला जाए। यार से बोलियो धन गुरु नानक। खरीद लेता है। फिर आखिर में बैठकर अपने मंत्र से विचार करता है, इस फकीर का क्या किया जाए, इसे मरवा देते हैं, ये तो मेरा सिंहासन बेचने चल पड़ा था। यार से बोलियो धन गुरु नानक। तो औरंगजेब हजारों की तादाद में सैनिक भेजता है कि इसे जाकर कत्ल कर दो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। मारने आते हैं इस फकीर को, फकीर उधर रोक देता है, इशारा करता है, कहने सुनो मेरी बात, मारने से पहले एक बात सुन लो, जहां जहां मुझे मारोगे औरंगजेब, उसके पूरे खानदान, जितने भी सैनिक हैं, अगर मुझे यहां पर चीरा तो वहां पर एक एक आदमी के यहां पर चीरा पड़ जाएगा, अगर मुरा कत्ल किया सारे मर जाओगे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। ये बात जब औरंगजेब ने सुनी घबरा गया, कहने का एक काम करो, उसे पकड़कर उसके हाथ पे चीर डालो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। सरमद फकीर के हाथ में चीरा डाला गया, औरंगजेब के हाथ में चीरा, उसके पूरे खानदान के बच्चे में, बीवियों में, सैनिकों के हाथ में चीरा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अब फिर से मीटिंग कर रहे हैं, इसका क्या किया जाए। एक अजीब फकीर है, बेपरवाह है, कभी मेरा सिंहासन बेचने निकल जाता है, कभी मेरे भाई को पादशाह की अवस्था दे देता है, इसका क्या करें, इसे मार तो सकते नहीं क्योंकि हम मर जाएंगे इसे मारा तो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। कमाल है साथ संगत जी, फकीरी अवस्था को भगत फरीद जी हुए, ये भी फकीर ही हुए। एक आदमी इनके पास आ गया, कहने लगा मेरे बेटे को सुल्तान ने मौत की सजा दी है, पर वो कसूरवार नहीं है, बेकसूर है, सुल्तान ने उसे मौत की सजा दे दी है, थोड़े दिन बाद उसे कत्ल कर दिया जाएगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। आप कुछ करो। भगत फरीद जी ने चिट्ठी लिखी सुल्तान को, चिट्ठी में पता क्या लिखा कि मैं तुझे चिट्ठी लिख रहा हूं, ये बेकसूर है, इसे छोड़ दे, पर छोड़ने से ये मत समझना कि तूने कोई इसकी जान बख्श दी है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अपने आप को जीवन दाता मत समझने लग जाना कि तूने इसे बख्श दिया है, तू इसे बख्शेगा खुदा तुझे बख्शेगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। और अगर तूने इसे मौत का घाट उतार दिया तो ये मत समझना कि तूने मौत के घाट उतारा है, ये समझ लेना खुदा तेरे हाथ से कोई नेक काम होने नहीं देना चाहता। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जब सुल्तान ये चिट्ठी पढ़ी तो कांपने लगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। कि इतनी निडरता की चिट्ठी एक फकीर ही लिख सकता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। सुल्तान ने उसे बाइज्जत वरी कर दिया। फकीर की अवस्था देखो, जिससे राजे महाराजे सुल्तान भी डरते हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। अब औरंगजेब ने सोचा इसे कैद कर लेते हैं, मार तो सकते नहीं, तो इसे कैद कर लिया। हाथों में बेड़ियां, पैरों में बेड़ियां, गले में बेड़ियां, इसे दीवार के साथ बांध दिया। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। इतिहास में लिखा है कि रोम के बादशाह ने अपना एक वजीर भेजा भारत में, क्योंकि वहां पर उनके दीवान में यह चर्चा शुरू हो गई कि सबर और शुक्र के अर्थ क्या है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। चर्चा शुरू हो गई और किसी को जवाब नहीं मिला। ये रोम के बादशाह का वजीर सारा भारत ढूंढते हुए जब पहुंचा दिल्ली में, तो औरंगजेब के दरबार में ना सात संग जी इतिहास में लिखा है 1414 काजी होते थे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। 1414 काजी
काजी जिनको बहुत ज्ञान होता है, किसी भी सवाल को लेकर वो चर्चा करते थे। जब इस वजीर ने सवाल रखा सबर और शुक्र के अर्थ क्या है, तो सब ने अपने अपने हिसाब से जवाब दिया, पर वजीर कहने लगा नहीं बात समझ में नहीं आ रही। तो वजीरों ने कहा एक आदमी है जो दे सकता है, उसका नाम है सरमद फकीर। जहर से बोलिए धन गुरु नानक, पर हम उसके सामने जाते नहीं, सब डरते हैं, जेल में बंद है। तो औरंगजेब से कहा कि मुझे उसे मिलने दो। औरंगजेब कहने तुम्हारी मर्जी, जाके मिलना है मिल लो, पर हमारे में से कोई साथ में नहीं जाएगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। ये वजीर वहां गया, जेल में बंद है, बेड़ियों में लदा हुआ है सरमद फकीर, बुरी हालत है देखने में, पर मुस्कुरा रहा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। ये हैरान हुआ उसे देखकर, इतनी बुरी हालत में कोई है पर चेहरे पर मुस्कुराहट। वजीर ने हाथ जोड़कर कहा कि मुझे सबर और शुक्र के अर्थ बताओ। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। ये सरमद फकीर क्या कहता है, कहता है अर्थ समझने हैं या देखने हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। वजीर कहते हैं सुने तो बहुत लोगों से है, आप दिखाओ। तो सरमद फकीर ने सिर्फ एक इशारा किया साथ संगत से, हाथों की बेड़ियां टूट गई, पैरों की बेड़ियां टूट गई, गर्दन की बेड़ियां टूट गई, वो धरती पर आकर खड़ा हो गया। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, जेल के दरवाजे अपने आप खुल गए। ये हैरान हो गया मंत्री। वजीर कहता है इतनी ताकत होते हुए आपके एक इशारे से सारी बेड़ियां खुल गई, फिर भी आप यहाँ बंदे बैठे हो, क्यों? प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। सरमद फकीर कहता है जरा पास आओ, अच्छे से समझ लो। उसके सर पे हाथ रखता है तो वो वजीर क्या देखता है कि आसपास हजारों शक्तियां खड़ी हैं जो कह रही हैं कि हमें इशारा करो, औरंगजेब का राज तख्त ही पलट देते हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, खत्म कर देते हैं औरंगजेब को जिसने आपको कैद किया है। वजीर कहता है इतनी ताकत आपके पास, शक्तियां हाथ बांध कर खड़ी हैं, इशारा करते हो बेड़ियां टूट जाती हैं, फिर यहां पर क्यों कैद हो? कहने लगे अभी तक समझा नहीं, इतनी ताकत होते हुए भी हम कुछ नहीं कर रहे, ये है सबर। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। और यहां पर बंधे हुए तो औरंगजेब की वजह से नहीं, ये निरंकार का हुक्म है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, कि तू यहां पर बंधा रहे इसीलिए मैं बंधा हुआ हूं, ये है शुक्र। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। उसका भाणा, अगर उसे मैं बंधा हुआ भाता हूं तो मैं यहाँ बंधा हुआ ही अच्छा हूँ। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। गुरु अर्जन देव जी महाराज तत्ती तवी पर बैठे हैं, तत्ती तवी पर क्या नहीं कर सकते हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, सृष्टि के मालिक, पर क्या कह रहे हैं, तेरा किया मीठा लागे, प्रभु जो तू कर रहा है मुझे मीठा लग रहा है, अच्छा लग रहा है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। बेपरवाह, पर मिलेगी कैसे अवस्था, रहो साहेब की टेक। देखिए मैं हमेशा एक बात कहता हूं आप लोगों से, मानता हूं ये जो हम सुन रहे हैं हम इसका 1% भी नहीं है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। पर सुनने का फिर लाभ क्या, सुनने का लाभ क्या? अभी यहां से अमेरिका जाना हो तो रास्ता तो पूछना पड़ेगा ना। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। कैसे जाना है, पासपोर्ट कैसे निकालना है, वीजा कैसे लगाना है, पता तो करेंगे ना ये सब बातें। फिर अमेरिका के बारे में सुनते हैं कि अमेरिका ऐसा है, अमेरिका ऐसा है, जाने का दिल करता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। फिर जिसकी समर्थता होती है वो कोशिश करता है कि मैं पहुंचूं वहां, घूम कर आऊं। ये जब हम सब सुनते हैं,
हमारे मन में भी प्रेम जागे कि ये अवस्था है तो यहाँ पर पहुंचे हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। कोई 1% चले, कोई 5% चले, कोई 10% चले, गुरु मेर करे कोई 100% चले, कोई तो पहुंचे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। बाबा नंद सिंह जी वचन किया करते थे, जब भी कोई कीर्तन दरबार करो, कहते थे हजारों में से कोई एक भी जुड़ गया ना टूटा हुआ, तो आपका किया हुआ सब सफल है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। और यहाँ पर तो मुझे गुरु नानक की इतनी मेहर दिखाई देती है, इतनी मेहर। अमृत वेले का समा हो 3 बजे का और हजारों की तादाद में संगत, यही नहीं साथ संगत जी, पूरे इंडिया में बाहर के देशों को मिला के तकरीबन 200 जगह पर इस वक्त अमृत वेला लाइव चलता है यहाँ से। और कुछ जगह ऐसी है जितनी संगत यहाँ बैठी है उतनी ही संगत वहाँ बैठ कर देख रही है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। जब इतनी कृपा गुरु की दिखाई देती है सामने, तो मुझे लगता है चलने वाले भी इनमें सैकड़ों होंगे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। प्यास तो जाग जाए कि अगर ये अवस्था है बेपरवाह की, हमें पानी है। और कितना आसान बताया, रहो साहिब की टेक, अगर गुरु की टेक पे आ गया, शरण में आ गया, तो ये अवस्था मिलनी शुरू हो जाएगी। गुरु गोविंद सिंह जी महाराज ने उस नागे साधु से क्या कहा, बस इसे याद रख लो कि नाम जपने से उसकी नजर प्राप्त होती है, और जिस दिन उसकी नजर प्राप्त हो गई बेपरवाह अवस्था मिल जाती है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। मैं तो संगत के चरणों में बेनती करूंगा कि यहाँ पर रात को 1:30 बजे श्री सुखमनी साहब जी का पाठ शुरू हो जाते हैं और काफी तादाद में संगत बैठकर करती है। अगर आगे बढ़ने की इच्छा है ना, अगर आगे बढ़ने की इच्छा है, जो हम सुनते हैं कुछ पाना है, तो 12 बजे स्नान करके आ जाया करो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। और नींद को थोड़ा कम करो। ये डॉक्टर जो कहते हैं ना 7 घंटे सोना 8 घंटे सोना, जो लोग ये बोलते हैं उनका अपनी नींद पे कंट्रोल नहीं है बस। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। ये आलसी लोगों की बनाई हुई बातें हैं। बाबा नंद सिंह जी वचन करते थे कि सबसे ज्यादा मेहनत करता है हाली, जो हल चलाते हैं खेतों में, उनकी नींद 6 घंटे जायज है, उससे ज्यादा सोए तो आलसी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। हम गृहस्थी कहते थे 4 घंटे से ज्यादा सोए तो आलसी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। और जो संत अपने आप को संत कहलवाता हो, उसकी नींद 2 घंटे उससे ज्यादा सोए तो आलसी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। अब हम हिसाब लगा लें हम कहाँ खड़े हैं, और अगर नींद कम नहीं हुई है, गुरु को अरदास करो। और गुरु साहब जी की हजूरी में दास कहता है कि एक दिन आता है 2 घंटे से ज्यादा नींद ही नहीं आती। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। और ऐसे फ्रेश हो गए आप, ऐसे फ्रेश हो जाओगे 4 घंटे सो के, आपको लगेगा आपने 8-10 घंटे सो लिया। ये गुरु की मेहर होनी शुरू हो जाती है, नाम की ताकत है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। बशर्ते कोई जपे, कोई नेम बनाए, गुरु पे भरोसा करके तो देखो। नाम नहीं लेना चाहता, आपके ट्रस्ट के सेवादारी हैं, पूरी रात सेवा करते हैं, सुबह जाके ऐसा नहीं कि सो जाते हैं, टाइम पर अपनी दुकान और फैक्ट्री खोलते हैं, नित्यनेम करते हैं, मुश्किल से दिन में 3-3.5 घंटे सोते हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। पर कभी मैंने उनके चेहरे पर थकावट नहीं देखी कि थके हुए हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। ये क्या है, ये गुरु नानक की कृपा। अगर ये जो अवस्थाओं के बारे में हम सुन रहे हैं, अगर पाना चाहते हो तो अपने लिए समय निकालो, मोबाइल को छोड़ो, माला को पकड़ो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। दास हमेशा कहता है, मैंने पहले भी ये बात बताई थी,
रतन टाटा कहीं पे कुछ बोल रहे थे, ये वीडियो क्लिप है यूट्यूब पर, तो एक लड़के ने खड़े होकर पूछा कि मुझे आपके जैसा सक्सेसफुल बनना है, क्या करूं? तो कहने लगे मेरे पास आ। उसके पास गया तो रतन टाटा ने उसकी जेब से मोबाइल निकाल के कहने लगे इसको कचरे के डब्बे में फेंक दो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। इसे फेंक दो शायद कुछ बन जाओगे, क्योंकि आज हमारी लाइफ इस मोबाइल ने खराब करके रख दी है, समय खत्म कर दिया है हमारा। अगर आपका मन पे कंट्रोल है तो ये स्मार्ट मोबाइल यूज करो, कि कितना यूज करना है, कितना देखना है, क्या देखना है। अगर कंट्रोल नहीं है तो फिर छोटा वाला कीपैड वाला ले लो, जिसमें कोई फंक्शन ना हो सिवाय फोन करने के। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु। अगर जीवन में कुछ पाना है, परमार्थ में कुछ पाना है, तो ये करना पड़ेगा। फेसबुक से अकाउंट डिलीट करो, व्हाट्सएप के ग्रुप खत्म करो और गुरु के चरण में आ जाओ। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, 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 धन गुरु नानक। रहो साहिब की टेक, नामो है मोहने। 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 मैं अंधले हर नाम लकुटी टोहनी, साहेब की दे नामो है मोहनी। रहो साहेब की दे नामो है मोहनी। मैं दीजे नाम निवास अंतर शांत हुए, मैं दीजे नाम निवास अंतर शांत हुए, मैं दीजे साहेब की टे नामो है मोहनी। रहो साहेब की टे नामो है मोहनी। रहो साहेब की टे नामो है मोहनी। रहो साहेब की टे नामो है मोहनी।
पातशाही दसवीं कवियो बाज बेनती चौपाई अमरी करो हाथ दे रचा पूरन होए चित के इच्छा तब चरणन मन रहे हमारा अपना जान करो व्रत पारा हमरे दुष्ट सब है तुम कावो आप हाथ दे मोए बचावो सुखी बसे मोरो परवारा सेवक सिख सब कर तारा मोर अच्छा निज कर दे करिए सब रन को आज संगर पूरन होए हमारी आशा और भजन के रहे प्यासा तुम्हें छाड़ कोई और ना त्याओ जो पर चाहो सो तुम ते पाओ सेवक सिख हमारे तारी है चुन सत्र हमारे मारी है आप हाथ दे मुझे उभरी है अर्ध काल का त्रास नवरी है वो जो सदा हमारे पछा सरियस तुझ जो करियो रचा राख ले मुझे राखण हारे साहिब संत साहिब प्यारे दीन बांधु दुष्टन के हंदा हो पुरी ततर दस कंता काल पाए ब्रह्मा बप तरा काल पाए सब जो अवतरा काल पाए कर विष्ण प्रगासा सकल काल का किया तमासा जवन काल जो की शिव कियो वेद राज ब्रह्मा जो थियो जवन काल सब लोक सवारा नमस्कार है ताए हमारा जवन काल सब जगत बनायो देव दैत जग छन उपजायो आद अंत के अवतारा सोई गुरु समझो हमारा नमस्कार तिस ही को हमारी सकल प्रजा जिन आप सवार सेवकन को शिव गुण सुख दियो सतरन को पल मोहबत कियो कट कट के अंतर की जानत भले बुरे की पीर पछानत चीटी ते कुंजर अस्तोला सब पर कृपा दृष्ट कर भोला संतन दुख पाए ते दुखी सुख पाए साधन के सुखी एक एक की पीर पछान कट कट के पट पट के जान जब उदकर्क करा कर तारा प्रजा तर्क तब दे अपारा जब अकर्क करतो कब मैं मिल तो दे
ਤਰ ਸਭ ਜੇ ਤੇ ਬਦਨ ਸ੍ਰੇਸ਼ਟ ਸਭ ਧਾਰ ਆਪ ਆਪਣੇ ਬੋਝ ਉਤਾਰ ਤੁਮ ਸਭ ਹੀ ਤੇ ਰਹਿਤ ਨਿਰਾਲਮ ਭੇਦ ਭੇਦ ਅਰਿਆਲਮ ਨਿਰੰਕਾਰ ਨਿਰਵਕਾਰ ਨਿਰਲੰਬ ਆਦ ਅਨਿਲ ਅਨਾਦ ਸੰਭ ਤਾਂ ਕਾ ਮੂੜ ਉਚਾਰ ਤੁਭੇਦਾ ਕੋ ਪੇਵ ਨ ਪਾਪ ਤੁਭੇਦਾ ਤਾਂ ਕੋ ਕਰਪਾਨ ਅਨਮਾਨ ਮਹਾ ਮੂੜ ਕਛ ਭੇਦ ਨ ਜਾਣ ਮਹਾਨ ਦੇਵ ਕੋ ਕਹਿ ਤੁ ਸਦਾ ਸ਼ਿਵ ਨਿਰੰਕਾਰ ਕਾ ਚੇਨਤ ਨੈ ਪੇਵ ਆਪ ਆਪਣੀ ਬੁਧ ਹੈ ਜੇ ਜੀ ਭਿੰਨ ਭਿੰਨ ਤੋਇ ਤੇ ਤੁਮਰਾ ਲਖਾ ਨ ਜਾਏ ਪਸਾਰਾ ਕੁਝ ਸਜਾ ਪ੍ਰਥਮ ਸੰਸਾਰਾ ਇੱਕ ਰੂਪ ਅਨੂਪ ਸਰੂਪਾ ਅਨੰਤ ਪਇਓ ਰਾਵ ਕੈ ਕੋਪਾ ਅੰਡਜ ਜੇ ਰਜ ਸੇ ਤਜ ਕੀਨੀ ਕੁਝ ਖਾਨ ਬਹੁ ਰਚ ਦੇਨੀ ਕਹੂੰ ਕੁਲ ਰਾਜਾ ਹਵ ਬੈਠਾ ਸਮਟ ਪਿਓ ਸੰਤਰਿ ਫੈਠਾ ਸਗਰੀ ਸ੍ਰੇਸ਼ਟ ਦਿਖਾਏ ਅਚੰਭਵ ਆਦ ਜੁਗਾਦ ਸਰੂਪ ਸੇ ਅੰਭਵ ਅਵਰ ਅੱਛਾ ਮੇਰੀ ਤੁਮ ਕਰੋ ਦੁਸ਼ਟ ਜਿਤੇ ਉਠਵਤੇ ਉਤਪਾਤਾ ਸਗਲ ਮਲੇਸ਼ ਕਰੋ ਰਣ ਕਾਤਾ ਜੇ ਅਸ ਤੁਜ ਤਵ ਸਰਣੀ ਪਰੈ ਕਹਿ ਦੁਸ਼ਟ ਦੁਖ ਤਵ ਮਰੈ ਉਰਖ ਜਵਨ ਪਗ ਪਰੇ ਤਿਹਾਰੇ ਕਹਿ ਤੁਮ ਸੰਕਟ ਸਭ ਜੋ ਕਲ ਕੋ ਇੱਕ ਵਾਰ ਤਿਆਨ ਕਟਨੇ ਐ ਰੱਛਾ ਹੋਏ ਤਾਏ ਸਭ ਕਾਲਾ ਦੁਸ਼ਟ ਅਰਿਸ਼ਟ ਕਰੇ ਤਤ ਕਾਲਾ ਕਿਰਪਾ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟ ਜਾਏ ਨਿਹਾਰੋ ਆਕੇ ਤਾਪ ਤਨ ਗੁਮੋ ਹਰੋ ਔਰੇ ਤੂੰ ਸਿੱਧ ਕਰਮ ਸਭ ਹੋਈ ਦੁਸ਼ਟ ਛਾ ਛੈ ਸਕੇ ਨ ਕੋਈ ਇੱਕ ਵਾਰ ਜਿਨ ਤੁਮੇ ਸੰਭਾਰਾ ਪਾਸ ਤੇ ਤਾਏ ਜਿਨ ਨਰ ਨਾਮ ਤੇ ਹਾਰੋ ਕਹਾ ਦੁਸ਼ਟ ਲੋਕ ਤੇ ਰਹਾ ਖੜਗ ਕੇ ਤੁਮੈ ਸਰਨ ਤਿਹਾਰੀ ਹੱਥ ਦੇ ਲਿਓ ਬਾਰੀ ਸਰਬ ਡੋਰ ਮੋ ਸਹਾਈ ਦੁਸ਼ਟ ਲੋਕ ਤੇ ਲਿਓ ਬਚਾਈ ਖੜਗ ਕੇ ਤੁਮੈ ਸਰਨ ਤਿਹਾਰੀ ਹੱਥ ਦੇ ਲਿਓ ਬਾਰੀ ਸਰਬ ਡੋਰ ਮੋ ਸਹਾਈ ਦੁਸ਼ਟ ਦੁੱਖ ਤੇ ਲਿਓ ਰਾਮ ਕਲੀ ਮਹੱਲਾ ਤੀਜਾ ਆਨੰਦ ਕਿਉਂਕਾਰ ਸਤਿਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ ਆਨੰਦ ਪਿਆ ਮੇਰੀ ਮਾਏ ਸਤਿਗੁਰੂ ਮੈਂ ਪਾਇਆ ਸਤਿਗੁਰ ਤਾਂ ਪਾਇਆ ਸਹਿਜ ਸੇ ਕੀ ਮਨ ਵਜੀਆਂ ਵਾਧਾਈਆਂ ਰਾਗ ਰਤਨ ਪਰਵਾਰ ਪਰੀਆਂ ਸ਼ਬਦ ਗਾਵਣ ਸਾਰਨਾ ਅੰਗੀਕਾਰੋ ਕਰੇ ਤੇਰਾ ਕਾਰ ਸਭ ਸਵਾਰਨਾ ਸਾਚੇ ਸਾਹਿਬਾ ਕਿਆ ਨਹੀਂ ਕਰ ਤੇਰੇ ਘਰ ਤਾਂ ਤੇਰੇ ਸਭ ਕੁਝ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਸੁਭਾਵੇ ਸੱਚੇ ਸਹਿਬ ਕਿਆ ਨਾਈ ਘਰ ਤੇਰੇ ਸਾਚਾ ਨਾਮ ਮੇਰਾ ਆਧਾਰੋ ਸਾਚਾ ਨਾਮ
ਆਧਾਰ ਮੇਰਾ ਜਿਨ ਫੁੱਕਾਂ ਸਭ ਗੁਣ ਆਈਆਂ ਕਰਸਾਨ ਸੁਖ ਮਨ ਆਏ ਵਸਿਆ ਜਿਨ ਇੱਛਾ ਸਭ ਪੂਜਿਆ ਆਈਆਂ ਸਭਾਗੇ ਘਰ ਸਭਾਗੇ ਸਬਦ ਵਾਜੇ ਕੱਲਾ ਜੀ ਕਰਤਾਰੀਆਂ ਪੰਜ ਦੂਤ ਵਸ ਕੀਤੇ ਕਾਲ ਕੰਟ ਕੁਮਾਰਿਆ ਮਨ ਸੁਨੋ ਵਡਭਾਗੀ ਹੋ ਸਗਲ ਮਨੋਰਥ ਪੂਰੇ ਪਾਰ ਬ੍ਰਹਮ ਪ੍ਰਪਾਇਆ ਉਤਰੇ ਸਗਲ ਸੂਰੇ ਕਹਤੇ ਪਵਿੱਤ ਸਤਿਗੁਰ ਰਿਆ ਭਰਪੂਰੇ ਬਿਨਵੰਦ ਨਾਨਕ ਗੁਰ ਚਰਨ ਲਾਗੇ ਵਾਜੇ ਅਨਹ ਧੁਰੇ ਸਲੋ ਪਾਉਣ ਗੁਰੂ ਪਾਣੀ ਪਿਤਾ ਚੰਗਿਆਈਆਂ ਬੁਰਿਆਂ ਆਈਆਂ ਵਾਚੇ ਧਰਮ ਹਜ਼ੂਰ ਕਰਮੀ ਆਪੋ ਆਪਣੇ ਜਿਨੀ ਨਾਮ ਧਿਆਇਆ ਜਿਨੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ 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 ਕਾਲ ਨਾਨਕ ਤੇ ਮੁਕਿਓ ਛੋਟੇ ਨਾਲ ਬੋਲੋ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਫਤਿਹ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਮੇਰੇ ਗੁਰੂ ਜੀ ਦਾ ਲੱਖ ਲੱਖ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ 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 ਮੇਰੇ ਗੁਰੂ ਜੀ ਦਾ ਲੱਖ ਲੱਖ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ ਤੇਰਾ ਦਰ ਛੱਡ ਕੇ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ
ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ ਤੇਰਾ ਦਰ ਛੱਡ ਕੇ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ ਹਰ ਦੁੱਖ ਤੋਂ ਮੈਨੂੰ ਆਪ ਬਚਾਇਆ ਹਰ ਸੁੱਖ ਮੇਰੀ ਚੋਲੀ ਪਾਇਆ ਹਰ ਦੁੱਖ ਤੋਂ ਮੈਨੂੰ ਆਪ ਬਚਾਇਆ ਹਰ ਸੁੱਖ ਮੇਰੀ ਚੋਲੀ ਪਾਇਆ ਮੇਰੇ ਗੁਰੂ ਜੀ ਭਵ ਤੋਂ ਕੀਤਾ ਪਾਰ ਕਰਾਂ ਮੈਂ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ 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 ਮੇਰੇ ਗੁਰੂ ਜੀ ਦਾ ਲੱਖ ਲੱਖ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਜਾਵਾਂ ਭਵ ਸਾਗਰ ਤੋਂ ਤਰਦੀ ਜਾਵਾਂ ਜਾਪ ਤੇਰਾ ਮੈਂ ਕਰਦੀ ਜਾਵਾਂ ਭਵ ਸਾਗਰ ਤੋਂ ਤਰਦੀ ਜਾਵਾਂ ਮੇਰੇ ਗੁਰੂ ਜੀ ਤੂੰ ਹੈ ਅਪਰੰਪਾਰ ਕਰਾਂ ਮੈਂ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ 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 ਮੇਰੇ ਗੁਰੂ ਜੀ ਦਾ ਲੱਖ ਲੱਖ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਸਾਡਾ ਨਾ ਛੋੜੀ ਪਾਵੇਂ ਲੱਖ ਬੁਰਾਈਆਂ ਨੇ ਤੂੰ ਹੱਥ ਸਾਡਾ ਨਾ ਛੋੜੀ ਪਾਵੇਂ ਲੱਖ ਬੁਰਾਈਆਂ ਨੇ ਗੱਲ ਦੱਸਾਂ ਆਪ ਬੀਤੀ ਏ ਗੱਲ ਦੱਸਾਂ ਆਪ ਬੀਤੀ ਘਰ ਸਾਡੇ ਆ ਕੇ ਗੁਰੂ ਜੀ ਤੁਸਾਂ ਕਿਰਪਾ ਕੀਤੀ ਘਰ ਸਾਡੇ ਆ ਕੇ ਗੁਰੂ ਜੀ ਤੁਸਾਂ ਕਿਰਪਾ ਕੀਤੀ ਚਰਨਾਂ ਨਾਲ ਲਾ ਕੇ ਗੁਰੂ ਜੀ ਤੁਸਾਂ ਕਿਰਪਾ ਕੀਤੀ ਘਰ ਸਾਡੇ ਗੁਰੂ ਜੀ ਤੁਸਾਂ ਕਿਰਪਾ ਕੀਤੀ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਤੇਰਾ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ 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 ਤੇਰਾ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ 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 ਤੇਰਾ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ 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 ਤੇਰਾ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ जय गुरु जी की। अब हम मंत्र जाप करेंगे। ਓ
ਜੈ ਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ।